হ্যাঁ দিন আসতে হবে লবে। গুড আফটারনুন বয়স, গুড আফটারনুন প্যারেন্টস, গুড আফটারনুন স্যার, গুড আফটারনুন স্যার, গুড আফটারনুন স্যার। We are going to mute everybody so that I can speak, you can understand. The idea of this session is to have a general discussion on how to study during the lockdown period. Maybe after half an hour, I will also be telling you various suttas, shortcuts for children to understand. Easy method of solving sums, right from tables to Pythagoras triplets to Pascal's triangle. So we'll try our best to make this interesting and engaging. So be please connected. Some technical glitches. Those who are not able to join after almost there are 100 people here, you can join YouTube live streaming. I'll ask my students to be on YouTube so that other parents and other dignitaries can join in to understand things. Now we are trying to mute everybody. So we'll try our best to make this interesting and engaging. So please connected. Some technical glitches. Those who are not able to join after almost there are 100 people here, you can join YouTube live streaming. I'll ask my students to be on YouTube so that other parents and other dignitaries can join in to understand things. Now we are trying to mute everybody. We'll try our best to make this interesting and engaging. So please connect it. Some technical issues. Those who are not able to join after almost there are 100 people here, you can join YouTube live streaming. I'll ask my students to and other dignitaries can join. Sir, PPT. I am trying to mute everybody. No, Pratyush. Today's topic of discussion is, you know, basically. Are you able to listen to my voice in the chat, please? Eid is tomorrow. Today, the moon was not sighted in India, so Eid will be tomorrow. I thought it will be today. In fact, geographically, we can determine how to sight the moon. So, there will be a lecture on that also. Geography is very important because we follow the lunar calendar. So, sighting of the moon is also important for us. The other part is, most important thing today, what I was trying to share to my children is, see, if you want to achieve something in life, you have to be very consistent. And in the era of social media, the way you study has been very different now. Next page. So there are certain things which Asif sir
had presented to me some few days back a very interesting session on experiential learning, and basically experiential learning in such a way that how to study. It was a very good training session on experiential learning. So in this era of aggregation and in this era of social media, children don't have that much time to concentrate on studies. The most important thing is सर डिस्टर्ब हो रहा हूँ मैं थोड़ा सा अगर बाकी सब चीजें तो मैं बोल सकता हूँ द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज हाउ टू स्टडी ड्यूरिंग लॉकडाउन पैंडेमिक एंड मिनिमलिज्म ऑप्टिमाइजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ड्यूरिंग आर एरा वी यूज्ड टू हैव ओनली दूरदर्शन आमची माती आमची माणसं और वी यूज्ड टू वॉच टेस्ट मैचेस बट इन दिस एरा ऑफ पॉडकास्ट इनफैक्ट यूरोपियन कंट्रीज हैव गॉट पॉडकास्ट and they have got Netflix and so many other things, that a particular child has to have multiple intelligence because he is doing multiple activities. So the multiple activities will, see this particular page where I was trying to explain to you why experiential learning is important. It is not only about teaching, or it is not only about engaging, or it is not only about students, it is also about discipline. It's also about the campus. It's also about the task that you have. You know, information is plenty on the net, or information is plenty on the Google or social media. But then now, most important thing that you should know is decimation. आप लोगों को decimation समझता है? हिंदी में मैं explain करना चाहता हूँ कि decimation का मतलब है कि कोई जो knowledge आपको मिला है, बहुत है market में content. उसको किस तरह से हम बच्चों के दिमाग में उसको डालेंगे इम्बाइब करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो भी कम टाइम में बहुत कम टाइम में बिकॉज सर मैं लिख पाऊंगा वर्ड नेक्स्ट पेज तो वो कम टाइम पे लिखने के लिए आपको जो है ना थोड़ा ऊपर गया मैं चुका ये जो कंट्री है फिनलैंड ये बहुत ज्यादा आगे है डेवलप्ड है एजुकेशन में सबसे अच्छा जॉब टीचर्स को और सबसे अच्छा सैलरी और सबसे अच्छा स्टेटस जो है किसी कंट्री में है तो फिनलैंड में तो फिनलैंड में जो पढ़ाते हैं ना वही मैं उसको कल प्रेजेंटेशन होने वाला है उसका लेकिन एक रफ रिवीजन पेरेंट्स के लिए कि बहुत सारे पेरेंट्स न्यू हैं इसमें वो है हेक्सागोनल स्ट्रक्चर ऑफ एजुकेशन और हेक्सागोनल स्ट्रक्चर में हनीकॉम स्ट्रक्चर और हेलिकल स्ट्रक्चर ये तीन चीज पे हम कल बात करेंगे मैं ज्यादा नहीं बात करना चाह रहा इसमें मैं डायरेक्टली कम टू सट्टास बट दिस इज द कंट्री दैट वी हैव टू लुक अप ऑन And see, these people have only concepts. They have got basic ideas, but they lack in the kind of content that we deliver as Indians. Indians are way ahead in mathematics and other things. See, the exams are conducted in China. Number of times I've told about it that when they are in the fifth standard, they take an exam in different provinces. The exam center is called Gaokao, Gaokao, and they have a beautiful exam. And it's very tough. They try to develop your logic, your aptitude, your intelligence skill, where you stand. You know, they tell you the reality of what your child is and how intelligent he is. Analytical skills also. You know, one of my friend Dheeraj Kot, he also does this. Is called as goblets of mathematics. Goblets is a word. You know, it is in Harry Potter. So, in fact, I share his things on my status where, you know, you'll find these puzzles. How many cubes are there? Find out the number of cubes. So, these are the things which the new generation children has to learn to develop the tacts. Otherwise, they will not survive the market. Next. So, this is what a great philosopher has said. I follow two philosophers. One is Rumi also, and his one more name is Ghazali. In fact, they are fantastic. The way of teaching and all, and conveying messages is very important. Now, listen to what he says. If you can repeat or if you can read it again, and type in your chat box, it will be very good for me. Please, all my children, all my students, those who are on the platform,
already there are 100 participants, so I'll ask people to please go to the YouTube. Please, if you leave the YouTube, then only other people can join in. Please, children, please go to the YouTube live streaming, so the other people can join in. It should not be that people are not able to join in. Those who are not able to join in, they can go to YouTube also. I want the parents to be here. So please chat in the chat box what is there on your screen. Somebody is writing here, sir. It says, I hear and I forget. I see and I remember. And I do and I understand. So these are three things. I repeat once more. Please write in the chat box. Sir, chat box. I want people to write on the chat box. मुझे चैट बॉक्स दिखाओ. हाँ, दिस वेरी इंपॉर्टेंट आदित्य. आई हियर एंड आई हियर. तूने आई भूल गया. देख, तू लिखने के टाइम भी गलती किया. इसके लिए मैंने चैट बॉक्स में लिखने को लगा. कि नॉर्मली हम लोग जब लिखते हैं ना, तो हमारे बहुत सारी गलतियां होती है. तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम लिखने के टाइम गलतियां नहीं करें. रिपीट कर रहा हूं मैं. देखो, ध्यान से देख के लिखो ना, आराम से लिखो, कोई गाय नहीं है. आई हियर एंड आई फॉरगेट. इनफैक्ट मेरा ये सेशन का नाम है फुसिलत. फुसिलत एक अरबिक सूरा है कुरान का, जिसका नाम है कि एक्सप्लेन इन डिटेल. है ना, कोई घाई करने की जरूरत नहीं. हम बच्चों से बात कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स से बात कर रहे हैं. हमको आराम के साथ समझाना है चीजों को. ऐसा नहीं लगना चाहिए कि बहुत घाई हो रहा है. और ये हम लोग गलती करते हैं. आप जब लिखते हैं ना, आप खुद टाइप करो. आई हियर, एक बच्चे ने आई भूल गया. आई हियर एंड आई फॉरगेट, मैंने सुन लिया, मैं भूल गया. अभी आप मेरे 2 घंटे का लेक्चर सुनेंगे, सुन ले लेंगे, आप भूल जाएंगे. लेकिन अब मैं ऑनलाइन आया हूँ, मैं मेरा अपना चेहरा दिखा रहा हूँ. इसलिए चेहरा दिखा रहा हूँ कि आई सी एंड आई रिमेम्बर. आप लोग अगर कोई गाना देखते हैं, पिक्चर देखते हैं, तो आपको याद आता है. और रिमेम्बर दिस, मैंने मेरे टीचर से भी पीपीटी इसलिए बनवाया कि जब वो खुद करते ना, तो वो समझ में भी आता है कि मेरा विजन और मिशन क्या है. ये मेरा आइडिया है. तो आई डू एंड आई अंडरस्टैंड. अनलेस एंड अंटिल यू विल नॉट डू, यू नॉट प्रेजेंट, यू नॉट शो योर डेमोन्स्ट्रेशन, यू नॉट शो योर स्किल्स, यू नॉट डू इट ऑन योर ओन, यू नॉट मेक योर ओन सट्टा बुक, शॉर्टकट बुक्स, यू विल नॉट अंडरस्टैंड. तो see, any knowledge is a bottomless pit. Remember this. Knowledge is a bottomless pit. Please type bottomless pit, somebody. What do you mean by a bottomless pit? इसका कोई अंत नहीं है. Knowledge का कोई अंत नहीं है. तो वो knowledge बहुत ज्यादा deep होता है. हम जितना गहराई में जाएंगे ना, उतना हमको और समझ में आएगा. जैसे हम maths में बोलते हैं बच्चों को कि भाई लोग, पहला आप 8, 9, 10 का maths करो. जो मेरे पास teachers है 8, 9, 10 नहीं पढ़ा है, उन टीचर्स को सट्टा मारना नहीं आता. मेरी बात को समझो. ये बात शाहरुख सर और उदय सर सट्टा इसलिए मार सकते हैं कि उदय सर मेरे पास 8, 9, 10 को पढ़ा देते हैं, और शाहरुख सर ने भी 8, 9, 10 पढ़ाया किसी प्लेटफॉर्म पे. तो ये 8, 9, 10 जब तक हम बच्चों को नहीं पढ़ाते हैं, तब तक हम आपको 11, 12 का सट्टा नहीं दे सकते. सट्टा रिवर्स थिंकिंग है. जिस बंदे ने क्वेश्चन पेपर बनाया, वो सीधे तरह से क्वेश्चन पेपर बनाता है. और कंप्यूटर जनरेटेड पेपर में चारों ऑप्शन एक जैसा होता है, थोड़ा सा मिस्टेक होता है. और ऐसा कंप्यूटराइज पेपर होता है कि अगर हमने मिस्टेक किया तो वो आंसर आएगा, स्पेशली प्रोबेबिलिटी में, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में. तो जो जब हम रिवर्स सोचते हैं, तो कंप्यूटर को या टीचर को नहीं समझ में आता ना कि हमारा लॉजिक. हम तो उसको रिवर्स तरीके से सोचते हैं. जैसे शाहरुख सर कल डेस्कबॉस में आपको बात करेंगे, डेस्कबॉस में आप क्वाड्रेटिक में पैराबोला लगाएंगे, तो वेडनेसडे के दिन क्वाड्रेटिक में पैराबोला लगाएंगे, लोगों का दिमाग ही काम नहीं करेगा. लोग बोलेंगे ये क्या चीज है. तो जिन बच्चों को पैराबोला नहीं मालूम, वो क्वाड्रेटिक में सट्टा नहीं लगा सकता. आज मैंने बहुत सारी चीज बताया, सुबह 2 घंटा पढ़ाया मैंने. काफी सारे बच्चे, मेरे यूट्यूब पे वो वीडियो है, आप देख लो. काफी सारे बच्चों को नहीं पता, छोटी छोटी बातें नहीं पता. तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. आई रिपीट वंस मोर, देयर आर मोर देन 100 पार्टिसिपेंट्स. दोस चिल्ड्रन हु वांट टू जॉइन, दोस पेरेंट्स हु वांट टू जॉइन विल नॉट बी एबल टू जॉइन. बॉयज, दिस वीडियो लेक्चर इज फॉर यू, but it is also marketing strategy by me. So I want more parents to come and attend my lecture. I want them to understand ki what are we doing. And I'll assure, main roza rakha hu aaj, main aapko bata do, main aisi cheeze aapko bataunga jo shayad aapko Google mein bhi nahi milega, inshallah. So please cooperate. Jo log mere students hai, main chahta hu ki apne YouTube mein live streaming ho raha, aap wahan chale jao. Parents ko Zoom mein aane do. क्योंकि यहाँ बहुत सारे पेरेंट्स भी है, बहुत सारे डिसीजन मेकर्स भी है, बहुत सारे स्कूल के प्रिंसिपल्स भी है. आफ्टर द लॉकडाउन हम उनको ऑनलाइन टीचर्स ट्रेनिंग भी देने वाले हैं, तो वो बहुत सारे लोग मुझे सुनने आते हैं.
तो ऐसा नहीं कि वो मिस आउट हो जाए. मैं एग्जैगरेट नहीं कर रहा हूं, सीरियसली. एग्जैगरेशन हाइपरबोला फिगर ऑफ स्पीच है. हाइपरबोली हाइपरबोला इसमें आता है, मैथमेटिक्स में आता है. एनीवे कमिंग बैक टू द टॉपिक, आई हियर आई एंड आई फॉरगेट, आई सी एंड आई रिमेंबर, आई डू एंड आई अंडरस्टैंड. दिस समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, सो यू हैव टू डू इट. सी टुडे आई हैव तन्मय'स बुक विद मी. आफ्टर सम टाइम आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू द सट्टास व्हिच तन्मय कुलकर्णी हैज सेंड इट टू मी. व्हाटएवर इज रिटन आई कैन ऐड मोर टू इट, एंड यू नो दैट आई ऑलवेज बिलीव इन ऐड ऑन. I don't want to explain what is the meaning of add-on, but almost all of my students know what is add-on. So add-on is the thing which I'm going to do it today. Next slide. And if you have any questions, please you can chat on the chat box. Please feel free to ask whatever you want to. Please type. I assure you I'll be able to answer all your questions, inshallah. And if I'm not able to do, I'll definitely ask you more. Say yesterday's meeting, Monica ma'am was talking about B planning. How many of you know about B planning? Just type, sir, B planning. Very few people know about B planning. I will not be talking in this session because this session is dedicated to maths only. But definitely I'll be speaking on B planning. People, you should know what is B planning. JEE has got a third paper that is called B planning. For the things we have to learn before we can do them, we learn by doing them. Dekho bachcho log, aapne circle padha. 10th standard में, 9th standard में आपने सर्कल पढ़ा. सर्कल में टू कॉर्ड थ्योरम है, इंटरनल डिवीजन, टू कॉर्ड थ्योरम है, एक्सटर्नल डिवीजन, और टेंजेंट सेकेंट पावर थ्योरम है. सर्कल में परपेंडिकुलर फ्रॉम द सेंटर ऑफ सर्कल टू द कॉर्ड बाइसेक्स द कॉर्ड है. लाइन जॉइनिंग द सेंटर ऑफ सर्कल एंड मिड पॉइंट ऑफ द कॉर्ड इज परपेंडिकुलर कॉर्ड है. साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है. साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टीज है, ऑपोजिट एंगल्स ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल सप्लीमेंट्री है. एक्सटीरियर एंगल ऑफ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इज ग्रेटर देन रिमोट इंटीग्रल एंगल. साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकालने का फॉर्मुला मैंने 1300 फॉर्मुला में आपको शेयर किया हूं. थोड़ा फास्ट हो जाता हूं, लेकिन ये सारे चीज अगर हमने बेसिक में नहीं पढ़ा, एरिया ऑफ ट्रायंगल को किस तरह से हम निकालेंगे अलग अलग वे से, हम ज्योमेट्री को किस तरह समझेंगे, हमने एनटीएसी के हॉट्स को सॉल्व किया नहीं सॉल्व किया, ये चीजें अगर हमारे बच्चे नहीं करते हैं तो उन बच्चों को 11th और 12th में एनडीए को क्रैक करना मुश्किल हो जाता है. एनडीए या कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम, सारा प्रॉब्लम वहां पे है. उसी को बोलते हैं हम हेलिकल स्ट्रक्चर. दोबारा बोलता हूं मैं, थोड़ा फास्ट बोलूंगा, इसके ऊपर 2 घंटा कल सोनाली मैम बात करने वाले. लेकिन मैं सोनाली मैम के लिए भी और आपके लिए भी एक ट्रेलर है. हेलिकल स्ट्रक्चर में आपने देखा होगा हेलिक्स, टाइप करो हेलिक्स चैट बॉक्स में. हमारा डीएनए का स्ट्रक्चर भी हेलिकल है. इसमें क्या है, तिवारी हमारा फेवरेट स्टूडेंट है मेरा और शाहरुख सर का, वो 5th स्टैंडर्ड का सैरी स्कूल का बुक पढ़ता है सोशल स्टडीज के लिए. मुझे अच्छा लगा तो मैंने उसको कॉम्प्लीमेंट किया कि जिस तरह से तू अगर 5th स्टैंडर्ड का बुक पढ़ता है सोशल स्टडीज के लिए, तो मैथ्स क्यों नहीं पढ़ता 5th स्टैंडर्ड का बुक. हमारे बच्चे समझते हैं नहीं, मुझको आता है, मेरे को पढ़ने की जरूरत नहीं है. आपको 8th स्टैंडर्ड के बुक में ऐसी चीजें मिलेंगे जो आपको पता नहीं है, थिंग्स टू नो मोर. नया सिलेबस में लास्ट में होता है. एनसीईआरटी के बुक में आपको बहुत सारे मैथमेटिशियंस के नाम होते हैं. आप सिर्फ वो मैथमेटिशियन का नाम आप गूगल में टाइप करेंगे ना, तो आपको उनका डिस्कवरी पता चलेगा. सिर्फ पैस्कल एक हीरो नहीं है मैथमेटिक्स में, और बहुत हीरो है. पैस्कल एक हीरो है. तो पैस्कल ट्रायंगल में ना आप परेशान हो जाएंगे. मैं आपको पैस्कल ट्रायंगल को ट्रिग्नोमेट्री से कनेक्ट करूंगा, पैस्कल ट्रायंगल डिटरमिनेंट से कनेक्ट करूंगा, पैस्कल ट्रायंगल को बायनोमियल थ्योरम से कनेक्ट करूंगा 1 घंटे के बाद. तो बच्चे लोग को यह सब चीजें पता ही नहीं है, वो पूछते हैं कहां से आया. तो ये रैंडमनेस है, ये रैंडमनेस को समझना है हमको. So for the things we have to learn before we can do them, we learn by doing them. This is for the parents, please, those who are listening to me. If your child is in 1st standard, he should do, write it down in the chat box, Vedic maths. I repeat, Vedic maths. 50 rupees ka book hai, 50 rupees ka. Bachcho ko Vedic maths padhao. Aapka bachcha 2nd standard mein, aap usko mental maths padhao. Chat mein likho. If a staff is also there, you can chat, write in the chat. Let people know it. If you are there in the 3rd standard, you have to prepare him for the Maharashtra scholarship or state scholarship exam, like Manthan. Very simple, small exams, like IQ. There are a lot of educational bodies which take simple exams. When your boy is in the 4th standard, then you have to prepare his logic for, since we are a defense sector or defense competitive exam center, I will only talk about defense competitive. There may be more exams. There are a lot of Olympiad exams. So let him prepare for Olympiad exam. If the boy comes into 5th standard, he has to prepare for Navodaya. Whether you want to send the child to Navodaya or not, that is a different story.
इंडिया में ऐसा कोई रूल नहीं है कि आपने एग्जाम दिया और पास हुआ तो आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। इंडिया में भी आपको बॉन्ड लिखना पड़ता है कि मैं छोड़ के नहीं जाऊंगा, तब आप सेलेक्ट होते हैं। तो एग्जाम दे दिया और आप पास हो गए तो कोई जरूरी नहीं कि जाना ही जाना है, लेकिन एग्जाम को प्रिपेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम के पीछे तो मेहनत है ना, वो इंपॉर्टेंट है। तो नवोदय है, स्कॉलरशिप एग्जाम्स होते हैं और ओलंपियाड्स होते हैं और मंथन जैसा एक एग्जाम होता है। एक एक एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे पेरेंट्स। बच्चा जब फिफ्थ स्टैंडर्ड में होता है ना तो नवोदय का, जब बच्चा सिक्स स्टैंडर्ड में होता है, फिफ्थ और सिक्स स्टैंडर्ड में, तो उसके नवोदय के बाद जो नेक्स्ट एग्जाम आता है सबसे इंपॉर्टेंट है सैनिक स्कूल का। देखो बच्चे लोग, मैं तो मार्केटिंग कर रहा हूँ तो ये सब चीजें मालूम होना चाहिए। इंडिया में हर स्टेट में एक सैनिक स्कूल है, महाराष्ट्र में दो है, चंद्रपुर में लड़कियों को भी लिया जाता है, अभी स्टार्ट किया। नॉर्थ ईस्ट के जितने सारे सैनिक स्कूल है उनको भी लड़कियों को लिया जाता है। अगर आप इतना लड़कियां हैं और इंपॉर्टेंट है कि उनको सैनिक स्कूल ज्वाइन करना है, आपको वही बता दूं कि सैनिक स्कूल का एग्जाम भी अभी ऑल इंडिया लेवल पे होता है। 30% कोटा नॉन स्टेट वालों को भी होता है, मतलब हम मणिपुर से नहीं है, 30% हमारे बच्चे वहां पे उनको लेना पड़ेगा सैनिक स्कूल में। इसलिए आप देखेंगे सैनिक स्कूल के बच्चे महाराष्ट्र में यूपी और बिहार के बच्चे ज्यादा होते हैं, वो कोटा में आ जाते हैं। यहाँ पे सैनिक स्कूल के बाद जो नेक्स्ट एग्जाम होता है वो है आरएमएस, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल। पांच स्कूल है, मेरा फेवरेट है, मैंने बनगांव मुंगा उनका कैंपस देखा था, ब्यूटीफुल। बच्चे क्रॉस कंट्री करते हैं, रनिंग करते हैं, फैंटास्टिक। वो फिफ्थ स्टैंडर्ड उनका नॉर्मली, लेकिन ये उन लोगों के लिए फायदा है जो बच्चे के पेरेंट्स माँ बाप आर्मी में है, नेवी में, एयरफोर्स में, इसलिए 70% उन्हीं के लिए एडमिशन होता है। सिविलियंस के लिए सिर्फ 30% है और इंडिया में पांच है, एक बैंगलोर में है, एक चेल में है, एक अजमेर में है, एक धौलपुर में है और एक बेलगाम में। पांच स्कूल, फैंटास्टिक स्कूल, हमारे लोगों को उसके बारे में पता ही नहीं है। कितने पेरेंट्स है जरा चैट बॉक्स में लिखो प्लीज, कि ये हमको पहली बार मालूम पड़ा कि हमें राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के बारे में, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के बारे में पहली बार मालूम पड़ा। मैं समझता हूँ अगर किसी ने मुझे, एक बच्चे ने भी बता दिया ना तो मैं खुश हो जाऊंगा। चैट बॉक्स में देखो सर, सिक्स स्टैंडर्ड में, प्लीज राइट डाउन इफ समबडी हैज गॉट अ न्यू इन्फॉर्मेशन, प्लीज राइट, इट गिव्स मी अ किक, आई थिंक आई एम ऑन द राइट प्लेटफॉर्म एंड राइट कॉन्टेक्ट। नेक्स्ट स्टैंडर्ड में क्या, आरएमएस के बाद इंडिया का सबसे बेहतरीन स्कूल, इससे अच्छा स्कूल पूरे इंडिया में कहीं नहीं है, जिसका नाम है आरआईएमसी, राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज। एक स्टेट से एक बच्चा लेते सर, एक स्टेट से एक ही बच्चा लेते हैं, उसकी तैयारी हम लोग कराते ऑनलाइन। आरएमसी का फॉर्म महाराष्ट्र में 500 लोगों ने भरा था, जब पूना में एग्जाम सेंटर था उसका, जिला परिषद के बाजू में राजा धनराज स्कूल में, तो 250 बच्चे ही आए एग्जाम देने के लिए। देखो कितना अवेयरनेस की कमती है। मैं कहता हूं कि इससे अच्छा एग्जाम उस लेवल के बच्चों के लिए कहीं नहीं है पूरे वर्ल्ड में। आई क्लेम दैट आरआईएमसी इज द टफेस्ट एग्जाम इन द वर्ल्ड, आई एम सेइंग इन द वर्ल्ड, देयर इज नो एग्जाम मोर टफर देन आरआईएमसी। सो इफ अ चाइल्ड इज प्रिपेयरिंग फॉर आरआईएमसी, आई कैन टेल यू 100% इंशाल्लाह दैट बॉय इज गोइंग टू क्रैक ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। तो इफ you want your child to become an IAS officer, IFS officer, UPSC or a police inspector or any other government jobs, he has to study for RMC. And that is where we are failing. We are not preparing a child for those exams. See, it's not about joining the army. It's about giving the exam. If your boy is able to clear the exam, they are going to take only one boy from one state, only 30 students every 6 months. Imagine to what kind of intelligence level you need to have. Mathematics, I can tell you the figure of speech or the antonym and synonym they asked, I don't think any teacher will be able to easily tell. It's not so easy. I don't want to go more elaborate on it, but remember this is one of the best exam center. How many of you came to know about RMC? Please chat in the tab box, chat box. It's a very tough exam. It is conducted 2 days. The next day there is general knowledge paper also. So somebody for me who has joined after 10th standard, I'm repeating for my kids. बच्चों लोग, जो बच्चे मेरे पास पढ़ते हैं जो 10th के बाद, अभी तन्मय कुलकर्णी को मैं बहुत अच्छा मानता हूँ, इसलिए मानता हूँ पैसा वसूल बच्चा है। मैंने जब सैटरडे छुट्टी दिया 12th के बच्चों को, तन्मय कुलकर्णी ने SPI का ID लेके SPI के क्लास में घुस गया। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं अगर बच्चा फीस भर दिया तो, दोनों ID लेके बैठ के क्लास में बैठ सकता है। तो मैंने उसको ऐसे सट्टे बताए जो उसको पहली बार समझ में आया। उसमें पॉलिटिकल साइंस होता है, उसमें हिस्ट्री होता है, उसमें ज्योग्राफी होता है,
अभी हम IGCSE का एग्जाम बाकी है, ICSE बोर्ड का एग्जाम बाकी है, उन्होंने डेट डिक्लेयर किया। SPA का एग्जाम हो रहा नहीं, SPA का हमारा बैच चालू है, तो उस बैच में हम ज्योग्राफी और बायोलॉजी ICSE के बुक से पढ़ा रहे, जो हमारे स्टेट बोर्ड के या CBSE के बोर्ड के बच्चों ने कभी देखा भी नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल सिंथेटिक डिवीजन, कितने लोगों सिंथेटिक डिवीजन मालूम है, यह नाम सुना है, टाइप करो सर सिंथेटिक डिवीजन। जिन बच्चों को सिंथेटिक डिवीजन नहीं आता उसने क्या सीखा, उसको सट्टा मारने को आएगा ही नहीं, सट्टा मतलब शॉर्टकट्स। तो ये सब लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है सिंथेटिक डिवीजन। अगर ये मैं कीवर्ड इसलिए दे रहा कि अगर आपको नहीं आता तो आप उसका स्क्रीनशॉट लो और उसको बाद में अपने टीचर से सीखो कि भैया ने सिंथेटिक डिवीजन बताया तो वो क्या है, हमको सीखना है। अगर सिंथेटिक डिवीजन जिसको नहीं आता वो NDA पास नहीं होगा, याद रखो बात, क्योंकि एक मिनट में हमको एक सम करना है। सिंथेटिक डिवीजन सट्टा मारने का एक बेहतरीन टैक्ट है। नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, मैं दूसरे बार था, मैं 8th था 8th standard तक हो गया, उसके बाद मेरा 9th 10th NTSC के बारे में, बच्चों ने NTSC के बारे में प्रिपेयर करना था। और NTSC नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन होता है, हर वो बच्चा, हर वो माँ बाप जो चाहता है कि मेरा बच्चा NDA में जाए, मेरा बच्चा नीट क्रैक करे, मेरा बच्चा JEE क्रैक करे, मेरा बच्चा आगे उसको अच्छा पोजीशन मिले, SER क्रैक करे, KVPY क्रैक करे, हमको अभी से हमारे बच्चों को NTSC के लिए पढ़ाना है। हमारे एक शकील सर है, वो उर्दू मीडियम के बच्चों को पढ़ाते हैं NTSC। मैं आई एम वेरी हैप्पी फॉर हिम और हैप्पी फॉर द चिल्ड्रन, बिकॉज कभी उन्होंने नाम ही नहीं सुना था NTSC क्या होता है। तो नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन एक बॉडी और बहुत बेहतरीन एग्जाम है 10th के लेवल में, जो हमारे बच्चे नहीं पढ़ते। 10th स्टैंडर्ड में स्टेट में CBSE में 90% मिलकर कोई फायदा नहीं है उसको। मैं उसको डिग्रेड नहीं कर रहा, बट इज वेरी नेसेसरी दैट इन दिस एरा ऑफ कॉम्पिटिशन यू हैव टू क्लियर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। सो NTSC इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग। सो दैट इज व्हाट अल्बर्ट आइंस्टाइन इज सेइंग। व्हाट डज अल्बर्ट आइंस्टाइन से? He says education is not the learning of facts. और हमारे यहाँ स्टेट बोर्ड, CBSE बोर्ड, ICSE बोर्ड लर्निंग ऑफ फैक्ट्स है। हाँ, CIE का सिलेबस है, बच्चों को गूगल करने बोलते हैं। अभी बच्चों लोग 2 साल में ऐसे एग्जाम्स होंगे जहां पे आपको ऑनलाइन एग्जाम देना पड़ेगा लॉकडाउन में, और ऐसे कैमरा है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है कि अगर आपने कॉपी किया ना तो कैमरा को पता चल जाता है कि आपने कॉपी किया, गूगल लेंस। तो ऐसा एजुकेशन सिस्टम हो गया, ओपन बुक सिस्टम हो जाएगा, क्रेडिट सिस्टम आ जाएगा। उस वक्त आप लोग क्या करेंगे, आपको PPT बनाने बोलेंगे। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो बोला आपको समझ में आया, एजुकेशन इज नॉट द लर्निंग ऑफ फैक्ट्स बट द ट्रेनिंग ऑफ द माइंड टू थिंक। और हम सोचते नहीं, हमारे पास थॉट प्रोसेस नहीं है। शाहरुख सर का फेवरेट डायलॉग है थॉट प्रोसेस। एक सम को करते हैं तो उसको कितने अलग अलग तरीके से किया जाता है, ये सिखाते हैं हमारे क्लासेस में। और अभी लॉकडाउन में तो ज्यादा, क्योंकि हमको पोर्शन भगाने की जरूरत नहीं है, वी आर हैविंग प्लेंटी ऑफ टाइम, एग्जाम डेट्स आर नॉट डिक्लेयर्ड। So we try to develop a thought process of the child. Normally what happens, if you see any book or if you see the content in the market, they solve the sum. I don't say they don't solve, they solve it in a very good manner. But then we try to tell the children that this sum can be solved in 3 different manners. Aur mera dialogue hai ye. Kya dialogue hai bachcho log, likho zara, mera dialogue hai. Har wo sum jo ek se zyada method se kiya jayega, wo NTA ke liye important hai. Bolo wapis se mera dialogue kya bolo. हर वो सम जो एक से ज्यादा मेथड से किया जाता है वो NDA के लिए इंपॉर्टेंट है। एवरी सम विच कैन बी डन इन मोर देन वन मेथड इज इंपॉर्टेंट फॉर एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स। देन आफ्टर 10th देयर इज एन एग्जाम कॉल्ड KVPY। Sharjit सर इज गोइंग टू टॉक अबाउट इट। द टॉपिक दैट इज गिवन टू हिम, सी एवरी डे वी विल बी हैविंग अ लेक्चर फ्रॉम 4 to 6 for my students, because see, I'm not finding them motivated. I'm not finding them, see, by staying at home, they have lost their touch. Mar chuke hai wo, corona mein. Zinda karna padega unko. Wo zinda karne ke liye, ek topic mein baat karunga, uska naam hai, kal Sonali ma'am ke lecture mein hai, resurrection. So, likho resurrection. Fantastic word hai, boys. Punarjeevan. RESURRECTION. नेगेटिव और फेक न्यूज सुन के बच्चों को जो करने के काम है ना वो नहीं कर रहे। और मैं ये बात याद बता रहा हूँ पेरेंट्स, हमारे को साइकोलॉजी ये करने के काम अगर नहीं करेंगे तो नहीं करने वाले काम में मुबतला होंगे। उर्दू वर्ड है, इफ यू आर नॉट डूइंग थिंग्स विच यू हैव टू डू, देन चिल्ड्रन विल डू थिंग्स विच दे डोंट वांट टू डू, दे डोंट हैव टू डू। तो इफ यू आर नॉट गिविंग अ चाइल्ड
I'm doing a social service by telling you that we are engaging a child from morning 6 to evening 10. Parents complain, give holiday. That is why we are giving holiday. But the idea is the child has to learn in the lockdown things which otherwise if he is not engaged in doing something which he should at his stage, he will do certain things which he should not do at his stage. Everything is available on the net. And mind you, I'm not talking about vulgarity. I'm not talking about PUBG. Remember, there is cyber bullying. There is cyber crime. You know, there are people in the social media where they can influence you in a very wrong manner. आज के बच्चे माँ बाप से ज्यादा अपने दोस्तों को सुनते हैं और दोस्त सुन के ऐसे होते हैं जो उनके फिजिकल दोस्त नहीं होते, वर्चुअल दोस्त होते हैं और वर्चुअल दोस्त कौन है वो पता भी नहीं उनको। इसके ऊपर मैं बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन मैं आपको आगाह कर रहा हूँ, समझा रहा हूँ कि कितना इंपॉर्टेंट कि हमारा बच्चा हमारे सामने बैठ के पढ़ाई करे। और मुझे अच्छा लगता है हमारे एसपीए के पेरेंट्स हमारे कंटेंट को देखते हैं, बच्चा भी पढ़ रहा है, माँ बाप भी पढ़ रहा है। एक दिन देखा कि लक्ष्मी मैम के स्पोकन इंग्लिश में किसी स्टूडेंट का डायर भी पढ़ रहा है। मैंने बोला सर आप कौन हो, तो बोले मैं नाम स्टूडेंट का नाम नहीं लेना चाह रहा कि मैं पढ़ रहा हूँ। वो हमारी लक्ष्मी मैम डर गई, बोले ये कहां से आ गया पढ़ने के लिए। तो अच्छा लगा मुझे बाद में, पहले तो डर गया, मुझे लगा कि किसी ने प्रैंक किया। तो पेरेंट्स बोल रहे घर में बैठ के पढ़ रहे हैं, स्पोकन इंग्लिश का लेक्चर होता है, दो लेक्चर बहुत फैंटास्टिकली समझाते हैं हम इंग्लिश में, सीडीएस के लिए भी होता है और हिंदी के लिए भी होता है। तो जो स्पोकन इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं वो भी उस लेक्चर को अटेंड कर सकते हैं। बाद में केवीपीवाई के बाद जो नेक्स्ट सिलेक्ट सेक्टर में मेरा एग्जाम है वो सीडीएस का एग्जाम है। और जो बच्चा 11th 12th एनडी के लिए पढ़ता है वो डेफिनेटली सीडीएस क्लियर करता है। अगर आपने हमारा लिंक्स देखा होगा, जो एनडी के जो लिंक्स है वही सीडीएस के लिए लिंक्स है। सीडीएस के लिए कोई अलग से चीज पढ़ना नहीं पड़ता, उल्टा सीडीएस में और बेसिक करना पड़ता है। जिस बच्चे ने एनडीसी क्लियर किया ना, मैं आपको बोलता हूं मैं स्टैम्प पेपर भी लिख के दूंगा कि 100% वो सीडीएस क्लियर करेगा। तो सीडीएस में भी वही मैथ्स होता है, अल्जेब्रा ज्योमेट्री, कैलकुलस नहीं होता। उल्टा 11th 12th का एनडीए का क्रैक करना मुश्किल हो जाता है, सीडीएस का इजी हो जाता है। नेक्स्ट भाई कौन है भाई है? हाँ, ये इसके बारे में आपको ये मालूम होगा कि आपको सोचना है कि किस तरह से हम पढ़ेंगे, कैसे एनालाइज करेंगे, अर्थ के क्रस्ट में क्या है, टेलीकम्युनिकेशन में आयनोस्फीयर वगैरह बताते हैं उनको हम दिखा सकते, लेयर्स 3D में दिखा सकते हैं। प्रेजेंटेशन स्किल अच्छा होना चाहिए टीचर्स का, इसलिए हमारे यहाँ टीचर ट्रेनिंग भी होता है, सैटरडे संडे टीचर ट्रेनिंग होता है स्पेशली फ्री में। नेक्स्ट, हाँ ये मैं हमेशा बच्चों को ग्लोब बताता हूँ क्योंकि अभी देखो व्हाट एवर आई एम स्पीकिंग इट इज रीचिंग द ग्लोब। इनफैक्ट अभी अपने को नेक्स्ट समझना कि अगर मार्स पे लाइफ है तो वहां पे क्लासेस कैसे लेना, मैं उसके बारे में सोच रहा हूँ। अज़ाइम की बुलंदी है ना खुदा की मदद को खींचती है, रिपीट, अज़ाइम की बुलंदी खुदा के मदद को खींचती है। बेडुक है ना, बेडुक फ्रॉग, वो बाउडी में रहता है, वेल में रहता है। हमको बेडुक के जैसा नहीं सोचना है, हमारे सोच को बढ़ाओ, डोंट थिंक लाइक अ फ्रॉग। सर टाइप करो, डोंट थिंक लाइक अ फ्रॉग इन द वेल। आपको बड़ा सोचना है, इंडिया के तरफ लोग देख रहे हैं, एज एन इंडियन हम लोग के पास ऐसी चीजें हैं जिसको हम बोलते हैं जुगाड़। क्या बोलते हैं बच्चे लोग, बोलो टाइप करो चैट बॉक्स में जुगाड़। हर टॉपिक में जुगाड़ है हमारे पास, मैं सिर्फ मैथ्स के जुगाड़ की बात नहीं कर रहा। आप बोलो फिजिक्स में, बोलो केमिस्ट्री में, बोलो बायो में, बोलो हिस्ट्री में, बोलो ज्योग्राफी में, बोलो हर चीज का जुगाड़ है इंडियंस के पास। टेक्नोलॉजी को यूज करना है और हमारा ट्रेडिशनल मेथड को हमको आगे पहुंचाना है, सारी दुनिया को बताना है कि हमारे पास ऐसी चीज है। तो अज़ाइम की बुलंदी खुदा की मदद को खींचती है। तो वर्ल्ड हमारे सामने टारगेट है। मैंने पहले भी आपको कहा कि आई एम गेटिंग लॉट ऑफ इंक्वायरीज फ्रॉम मिडिल ईस्ट कंट्रीज, so I also want to target the various continents. I will definitely target. I'm very confident and I'm very sure that things that we have the other people don't have, especially in mathematics. हाँ, इसमें और एक चीज है कि मैं हमेशा बोलता हूँ उसको, किसी टेबल पे एक नॉर्मली पूरा टेबल में एक आदमी खड़ा रहता है, उसके ऊपर एक ग्लोब होता है और वो ऐसा समझता है कि ग्लोब को मैं उठा के लेके जा रहा हूँ, है ना, कुली पिक्चर का डायलॉग, सारी दुनिया का बोझ मैं उठा रहा हूँ। लिखो बच्चे लोग, कुली पिक्चर का गाना सुना क्या, अमिताभ बच्चन का पिक्चर है, उसमें बोलता है सारी दुनिया का, हाँ सारी दुनिया का बोझ हम उठाते हैं, लोग आते हैं लोग जाते हैं। उसके आगे का मुझे नहीं मालूम, रमजान में गाना नहीं गाया वैसे, लेकिन उसका मकसद क्या मैं समझा रहा हूँ आपको कि हमको सारी दुनिया का बोझ नहीं उठाना है। सारी दुनिया के बोझ उठाने के लिए मैं बिलीव करता हूँ वननेस एंड गॉड को, तो खुदा देख लेगा, वो खुदा का काम है, हमारा काम नहीं है। लेकिन हमारा काम है डेलीगेट करना, हमारा काम है डेसिमेट करना
और लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंचाना, ये हमारा काम है। तो मैसेज को पहुंचाना वो हमारा काम है, और डिस्ट्रप्टिव और इनोवेटिव ये दो वर्ड टाइप करो, डिस्ट्रप्टिव और इनोवेटिव ये दो कीवर्ड है बॉयज, टाइप करो तुम्हारे मोबाइल में, टाइप करो डिस्ट्रप्टिव मैथ्स गूगल करो, इनोवेटिव मैथ्स गूगल करो, तुमको बहुत सारी चीज मिलेगा। ये सारे नोट्स है अनीस क्लासेस के, मैं जो आइडिया बता रहा हूं कीवर्ड्स है डिस्ट्रप्टिव और इनोवेटिव। नेक्स्ट, हाँ और याद रखो, चलो ये जो है ना इसमें मैं ज्यादा नहीं बात करना होता, लेकिन इसमें एक ही मैं लाइन बात करूंगा, रिंग स्ट्रक्चर लिखो, रिंग स्ट्रक्चर, रिंग स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। रिंग स्ट्रक्चर में मेरे पूरे पूरे के पूरे आर आता है, पूरे के पूरे आर मतलब रिपोज, रिप्लेनिश, रिकॉल, रिवाइव, रिपीट। रिपोज बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, रिपोज बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ यू वांट यू कैन टाइप द वर्ड रिपोज, किसी चीज को टाइम देना। जैसे आज माँ बाप भी घर में है, बच्चे भी घर में है, और पेरेंट्स भी घर में होते हैं तो झगड़े हो जाते हैं, तो सबको संभालना बहुत मुश्किल होता है, तो उनको टाइम देना पड़ेगा उनको समझने के लिए। बिहेवियरल प्रॉब्लम, हमारे शाहरुख सर को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, लेकिन अभी रोज मेरे बाजू में बैठ जाते तो मैं उनके नेचर को समझ पाता हूँ कि भाई ये इसका ये प्रॉब्लम है। अगर तो जब तक हम एक दूसरे को नहीं समझेंगे ना, तो हमारे वीकर पॉइंट समझ में नहीं आएगा। इसलिए टीचर स्टूडेंट एंगेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई टीचर पढ़ाते हैं ना तो बच्चों से बात करना, इसलिए मैं आपको चैट करने लगा रहा हूं। सात चीजें मैं हमेशा बात करता हूं आर में, उसमें और एक चीज है बच्चों लोग जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो अभी मैं पहली बार बता रहा हूं, रिकम्पेंस। रिकम्पेंस मतलब RECOMPENSE, रिकम्पेंस मतलब हमने जो पहले छोड़ दिया, ये हमारा जो छूट गया, जो पढ़ने के जमाने में हमारे टीचर्स ने हमको नहीं पढ़ाया, या हम नहीं पढ़े, या कोई और वजह, हमारा बोर्ड स्टेट बोर्ड का था, सीबीएसई का नहीं था, ICSE का नहीं था, जो अच्छा बोर्ड नहीं था, या उस वक्त हम जब पढ़ते थे तो हमको अच्छा टीचर नहीं मिला, या हम मोटिवेटेड नहीं थे, ये जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को हमको एलिमिनेट करना है, उसको रिकम्पेंस बोलते हैं। अगर आप ये सब चीजें नहीं करेंगे आगे आपको तकलीफ होगी। 33 इयर्स का एक्सपीरियंस है मेरा, मैं आपको रिपीट कर रहा हूं, 11 into 3 प्राइम नंबर है दोनों भी, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मैं अगर किसी बच्चे को बोला बच्चा बच्चे लोग जरा प्राइम नंबर बताओ, खत्म। कंपोजिट नंबर बताओ, खत्म। आज सुबह मैंने डेरिवेटिव्स पढ़ाना चालू किया, मैंने वो पहला बुक लिया, एरिया अंडर तक का बताओ, नहीं पता उसके पीछे कंसेप्ट, नहीं पता। डिफरेंशिएशन हमारे यहाँ एक महीना हो गया पढ़ाते हैं, चार टीचर पढ़ा रहे, लिमिट्स, कंटिन्यूटी, डेरिवेटिव्स, डिफरेंशिएबिलिटी अलग चैप्टर होता है, फंक्शंस अलग होता है, रिलेशन सेट्स अलग होता है। उसके बावजूद भी मैंने आज बच्चों को पूछा कॉम्पोजिट फंक्शन। अच्छा ये बता रहा हूँ, रिपीट कर रहे हैं हम, रिकम्पेंस कर रहे हैं। देखो ये जनरल, इसमें कोई बात छुपाने वाली बात नहीं, बच्चों को याद नहीं आता, बच्चे भूल जाते हैं, दे टेंड टू फॉरगेट, उनको वापस रिपीट करना पड़ता है। पांच चीजें होती है डिफरेंशिएशन में बच्चों लोग, ये हमारे कॉमर्स के बुक पे से मैंने आज बच्चों को पढ़ा है, तो याद करके बताओ। एक है हमारा कॉम्पोजिट फंक्शन, एक इम्प्लिसिट फंक्शन, टाइप करो आप कॉम्पोजिट फंक्शन, इम्प्लिसिट फंक्शन, लॉगरिथमिक फंक्शन, और क्या होता है सर, और दो चीजें, देयर फाइव थिंग्स। तो पीपल इफ दे इफ यू डोंट नो व्हाट इज लॉग इनवर्स फंक्शन, इफ यू डोंट नो व्हाट इज इनवर्स फंक्शन, इफ यू डोंट नो द रेंज एंड डोमेन, इफ यू डोंट नो हाउ टू प्लॉट लॉग, यू आर नॉट गोइंग टू अंडरस्टैंड कैलकुलस। कैलकुलस इज नॉट सो इजी। कैलकुलस में क्या है, क्वेश्चन रूल है, प्रोडक्ट रूल है, चेन रूल है। अरे लेकिन भाई इसको तो वो जो लॉग के प्रॉपर्टीज तुमको आते क्या, तुमको इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के प्रॉपर्टी आते क्या, उनका ग्राफ तुमको पता है क्या? अगर वो सब तुमको नहीं आता तो तुम सट्टा नहीं मार सकते। पैरामेट्रिक, आज मेरा पूरा एक घंटा उसमें गया पैरामेट्रिक, एलिप्स, हाइपरबोला, पैराबोला, कौन बोला पैराबोला। तो जिसको ये पढ़ना है, जो बच्चों को मैं पहले बताया, अगर आपको लाइंस नहीं आता, 2D नहीं आता आपको, 2D नहीं आता आपको, स्ट्रेट लाइंस नहीं आता, आपने लोकस चैप्टर नहीं पढ़ा, लोकस टाइप करो, लोकस। भाइयों बहनों याद रखो, जिन बच्चों ने लोकस चैप्टर नहीं पढ़ा 10th के बाद, उन बच्चों को 3D में सट्टा मारने को नहीं आएगा, अभी भी टाइम है। किसी ने अगर लोकस नहीं पढ़ा तो दोबारा पढ़ेंगे। अनीस क्लासेस जिंदाबाद। आपके बच्चे अगर बोलेंगे ना हमको 10 बार पढ़ाएंगे, 10 बार पढ़ाएंगे, रोजाना एडमिशन होते हैं हमारे यहाँ। आज अगर किसी बच्चे ने एडमिशन लिया तो आज उसके लिए क्लास है, हैंड होल्डिंग क्लास है, ऑन डिमांड क्लास है। तो लोकस देखो, लोकस अगर आप ढूंढने जाएंगे ना तो किधर नहीं मिलेंगे आपको, पुराने स्टेट बोर्ड के टेक्स्ट बुक में लोकस।
लेकिन अगर लोकस आपने नहीं पढ़ा तो आपको नहीं आएगा, आपको 2D नहीं आएगा, आपको 3D नहीं आएगा, आपको स्ट्रेट लाइंस नहीं आएगा, स्ट्रेट लाइंस नहीं आएगा, तो आपको सर्कल नहीं आएगा, सर्कल आपको समझ आया, तो आपको ग्राफ आना चाहिए, सर्कल में सट्टा मारना, तो 9th और 10th का सर्कल आना चाहिए, फिर आपको फिर पैराबोला, जिसको सर्कल नहीं समझता उसको पैराबोला नहीं समझता, जिसको पैराबोला नहीं समझता उसको एलिप्स नहीं समझेगा, जिसको एलिप्स नहीं समझेगा उसको हाइपरबोला नहीं समझेगा, जिसको हाइपरबोला नहीं समझेगा उसको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला नहीं समझेगा। फिर मेरा फेवरेट वर्ड है, शाहरुख सर बहुत अच्छे से पढ़ाते, पहले दिन आए इतना सारे चेस पढ़ा दिया शाहरुख सर ने, मैं बोला शाहरुख सर बच्चे के दिमाग में कुछ भी नहीं गया, शाहरुख सर ने तो बहुत अच्छा पढ़ाया मेरे बाजू में बैठे, लेकिन बच्चे को भी दिमाग में जाना चाहिए ना, आई डू आई अंडरस्टैंड, इफ आई डोंट डू आई विल नॉट अंडरस्टैंड। बच्चे बोलेगा सर आप बहुत भारी है, आप ही पढ़ो, हमको नहीं पढ़ना है। हमको ये देखना है आज के जमाने में कि हम जो बात कर रहे हैं हमारे बच्चों को भी वो नॉलेज मिले। टीचर्स को बोल रहा हूं मैं, टीचर से बात ही नहीं करेंगे आप, एंगेज ही नहीं करेंगे। लिखो जरा शाहरुख सर का और मेरा फेवरेट टॉपिक है एसिम्प्टोट्स, मेरा फेवरेट वर्ड है, कीवर्ड है। बच्चों बार बार बोल रहा हूं मैं बार बार, क्योंकि भैया चाहता कि आप गूगल करो, आप गूगल करेंगे सम्स बेस्ड ऑन एसिम्प्टोट्स इन एनडीए, आपको 50 सम मिलेंगे गूगल में से, एग्रीगेटर है, किसी क्लासेस के नोट्स की भी जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको एसिम्प्टोट्स क्या है वो ही नहीं मालूम तो आप कहां से सम करेंगे। मुझे मेरा स्टाफ, मेरा मेरी बेटी बोलती है सारे के सारे सट्टे यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम मत करो, अपने पास कौन आएगा। लेकिन मैं अभी समझ रहा हूं कि मेरे लाइफ टाइम में अगर ये मैं मर जाऊंगा ना तो मैं नॉलेज किसको दूंगा, इतनी चीजें मैं जो उल्टी करना चाहता हूँ। आई हैव सो मेनी थिंग्स इन माय माइंड फ्रॉम द लास्ट 33 इयर्स दैट आई कैन गो ऑन स्पीकिंग अल्हम्दुलिल्लाह, एंड आई डोंट प्रिपेयर एंड कम, रिमेंबर दिस, दिस इज आसिफ सर पीपीटी, आई थॉट ऑफ सेइंग समथिंग एल्स, बट देन शाहरुख सर टोल्ड मी दैट समथिंग हैज टू बी शोन टू देम, आई सी आई अंडरस्टैंड। After the PPT, I'll discuss with my children. This is Bachchalov, this is fantastic. And this guy is fantastic. Asif sir has done his psychology and we have brought in a psychologist. I'll tell you, no academic institution in India will have a psychologist at the roll calls. They don't even understand, are psychologist ki kya zarurat hai? Kisi ko bula ke ek aadha baar lecture de do. Aaj sabse zyada important psychologist hai, yaad rakho. Bachchon ke liye. Hamare paas ek program hai, MEEP, Maths, English, Aptitude or Psychology. Sonali ma'am ne hand raise kiya. बोलो सोनाली मैम क्या बोल रहे हैं आप, हाँ सोनाली मैम देखा ना, सोनाली बंसल हैंड रेस किया, सोनाली मैम आप कुछ बोलना चाहते हैं, मैं देखा सर, यू वांट टू से समथिंग सोनाली मैम, अनम्यूट करो। सॉरी सर गलती से हुआ, कोई बात नहीं, आप बोलो ना आपके बारे में बताओ, अभी आप आ गए ना तो आप काय के बारे में बात करें कर बताओ ना, जरा इंट्रोडक्शन ट्रेलर, एडवर्टाइजमेंट है, मार्केटिंग है। यस सर, मैं आपको बता रहा हूँ सोनाली मैम, कल जो आप जो बात करने वाले ना पूरे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे किसी ने इस पर बात नहीं किया है। right, मैं आपको बता रहा हूँ, आपको किधर भी गूगल करो किसी को कुछ नहीं मिलेगा। यस सर, हाँ तो बोलो ना आप क्या बात करने वाले, कल एडवर्टाइजमेंट करो, लोग आने चाहिए, रोजाना लोग 100 से ज्यादा लोग अपने पास आते हैं, बहुत बड़ी बात है अपने लिए। यस सर, और अलग अलग ऑडियंस आता है, बोलिए बोलिए कल आपके लेक्चर में। यस सर, बेसिकली कल जो लेक्चर रहेगा वो हेलिकल स्ट्रक्चर एंड हनीकॉम स्ट्रक्चर पे रहेगा। बेसिकली उसमें ऐसा है जैसे हनीकॉम जो रहता है वो लेयर ऑन लेयर बन के मजबूत बनता है, एंड जो उसका कोर रहता है वो पहले स्ट्रांग होना चाहिए, वो स्ट्रांग है तो आपका हनीकॉम जो है वो वर्क करता है। सो इन डिटेल कल ही एक्सप्लेन करेंगे वो कैसे हो सकता है, स्टूडेंट्स को क्या ध्यान में रखना चाहिए पढ़ाई करते वक्त, कैसे उन्होंने अपना पढ़ाई करना चाहिए, एंड वही सब जो है वो डिटेल्स रहेगा। पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट क्या है उसमें वो सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा, पेरेंट्स का भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, तो वो सब डिटेल में बताएंगे कल। जिन लोगों ने मोनिका मैम का सेशन मिस किया है उनको मैं कहूंगा कि वो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, 2 hours 45 minutes है, और मैं आपको समझता हूँ कि बिल्कुल आपका 1 minute भी वेस्ट नहीं होगा उनके लिए। मैं वापस बता रहा हूँ, आज 24 तारीख है, लास्ट डेट है आज 12 बजे तक JEE का फॉर्म भरने का। प्लीज अभी अगर आप जो 100 लोग है हर एक एक बच्चे को फोन करके बोलो जो 12 ही में, कि आपका आज लास्ट डेट है JEE का फॉर्म भरना, मेरा ये बात करना कबूल हो गया, मैसेज पहुंचाना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखो बच्चे लोग, कम्युनिकेशन है ना, योर एबिलिटी टू कम्युनिकेट विद अदर्स will account for fully 85% of your success in your business in this life and the hereafter also.
इधर भी और मरने के बाद भी मैसेज को पहुंचाना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं अभी आप लेक्चर देखते वक्त ही बाद में भूल जाएंगे, आप आपके मोबाइल में देखो कम से कम 150 नंबर आपके मोबाइल में होता है, ये डनबर नंबर है सर, डनबर नंबर टाइप करो। किसी एक बच्चा ढूंढो जो 12वीं में है, जिसका 12वीं का एग्जाम हुआ, उसको फोन करके अभी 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 के अभी उसको फोन करके पूछो, बाड़ा तू 12वीं ला होतास, 12वीं की परीक्षा झाली तुझी, अभ्यास कसा चाललंय, तुला माहितीये का JEE चा फॉर्म तू भरलास का? नाही तर आज 12 वाजेपर्यंत JEE चा फॉर्म भरू शकतो। तुला काय अडचण असेल तर आम्हाला कॉन्टॅक्ट करा, अनिस कुट्टी यांच्या क्लासला कॉन्टॅक्ट करा, तुमचा फॉर्म पण आम्ही भरून देऊ फ्रीमध्ये, आमच्याकडे क्लासमध्ये नाही तरी भरून देऊ। आमचा नंबर घ्या 9 8 JEE, JEE का फॉर्म की बात कर रहा हूं मैं, JEE 12वीं के बाद बच्चों को पहले भरना है, चाहते हर 6 महीने में एग्जाम दे सकते हैं। मोनिका मैम ने इस पर 2.5 घंटा बात किया, अभी हर 6 महीने में एग्जाम देने के बाद COVID-19 के बाद लॉकडाउन में उन्होंने क्या किया है, उन्होंने बोला कि भाई जिन लोगों ने नहीं भरा वो भर सकते हैं, उसको भरने का लास्ट डेट है 24th में, आज रात के 12 बजे तक भर सकते हैं। तो मैं आपको चाहता हूं कि जो बच्चे ऑलरेडी है जिन्होंने नहीं भरा, ये अपने दोस्तों को फोन करके बोलो भाई तू भर, JEE का फॉर्म भर और JEE का एग्जाम दे, पढ़ाई कर, क्लासेस अनिस क्लासेस में क्लास लगा, मार्केटिंग कर रहा हूं मैं, मेरा फॉर्म भरना फ्री में, और वो फॉर्म नहीं भरेगा तो मेरे क्लास को कहां से आएगा। कल मेरे को एक लीड जनरेटर वाला वही पूछ रहा था कि पहले मैं टेलीकॉलर्स को मैं वही बोलता हूँ, पहले पेरेंट्स को पूछो कि आप ऑनलाइन है क्या, सर आगे मत जाओ, पहले पेरेंट्स को पूछो कि आप ऑनलाइन है क्या, मेरे समझ में? हाँ बरोबर, जरूर ये पूछना पड़ेगा, क्योंकि हमारे रूरल एरिया में एक ही मोबाइल होता है और वो मोटर चालू करने को लाइट जाती है तो मोटर चालू करने को पप्पा शेत में लेके जाते हैं उसको खेती में। जो एंड्रॉइड वाला मोबाइल है मुश्किल से गांव में होता नहीं, अगर एंड्रॉइड वाला मोबाइल हाथ में है तो फिर वो मोबाइल जा रहा है खेती में, तो बच्चा कहां से पढ़ाई करेगा? कि वो मोबाइल पप्पा इसलिए लेके जाते हैं कि वो खेती में लाइट गई रहती ना तो फोन करके बोला पड़ता, बाबा लाइट आ ली सर, मोटर चालू करा, फिर वो बेचारा वो बच्चा कब मोबाइल है उसके पास, वो कब ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करेगा। फिर दूसरा क्वेश्चन टेलीकॉलर को मैं बोलता हूँ, ये पूछो कि आप चाहते हैं कि आपका बच्चा ऑनलाइन आए? कि मेरे पास 10th standard में एक बच्चा था, ऑफलाइन का फीस भर के गया, वो बोलता मुझे ऑनलाइन में पढ़ना ही नहीं है। अरे भाई कब तक नहीं पढ़ेगा, यू हैव टू गेट यूज्ड टू इट, 3 साल और लॉकडाउन चलेगा तो क्या करेंगे आप? आपके बच्चों को आपको ऑनलाइन पढ़ाना ही पड़ेगा, ये कौन सी बात है? और वो उसको आदत दिलानी पड़ेगी, उसको पढ़ाने का तरीका अलग है, एक हफ्ता उसको समझ में नहीं आएगा क्या चल रहा, लेकिन अगर वो नहीं पढ़ेगा तो घर में बैठे रहेगा। जब वो गाना देख सकता, पबजी देख सकता, पबजी के अलग अलग लेवल पे जा सकता, उसको बाकी सब एनोटेशन और सिंबल समझता, सिर्फ पढ़ाई नहीं समझती। ये भाई कौन किसको भाई ज्यादा, सर वो क्लियर करो ना, क्लियर ऑल ड्राइंग्स है ना उसको, कुछ ऐसा है जिसपे आप लिखने से वो कोई नहीं कर सकता है, किसी को पूछो ना क्या हो, एनोटेशन को ऑफ करो, अय्यर को बता दो अय्यर आर यू देयर ऑन लेक्चर, एनोटेशन बंद कर दो। किसी को बहुत गुस्सा आ रहा है ना हम अच्छी चीजें बताएंगे तो शैतान तो आता है ना बीच में, सर रमजान खत्म हो रहा था, सब बड़े शैतान भी बाहर निकलेगा, अच्छी चीजें लोगों को हजम नहीं होती। तो ये मैं बता रहा हूँ, अभी फोन करके बताऊ करके मैं आपके एक मिनट टाइम दे रहा हूँ। आपके मोबाइल में कोई बच्चा 12th हो गया, देखो अगर उसने एग्जाम दे दिया और एग्जाम देने के बाद वो ऑफिसर हुआ तो कितना आपके दुआ देगा, नेवी टेक्निकल एंट्री आ जाएगा। अरे जो लोग को रिजर्वेशन है 40% मार्क्स मिल गया तो भी वो एग्जाम दे सकता, और 3 साल तक उसको SSB का कॉल आएगा, कितनी बड़ी बात है। लेकिन उसके लिए उसके पास आज का ही दिन है, अगर 12 बजे से पहले अगर उसने फॉर्म नहीं भरा तो नहीं कर सकता। सबके टाइम एंड टाइड डज नॉट वेट फॉर एनीवन, देखो सर ये प्रोवर्ब इंग्लिश में, टाइम एंड टाइड डज नॉट वेट फॉर एनीवन, हर एक को टाइम देते भगवान, उस टाइम में अगर उसने सही काम नहीं करा ना तो क्या, मैं पहले बोला ना, हमारे मौलाना बोलते थे करने वाले काम नहीं करेंगे तो नहीं करने वाले काम में रह जाएंगे, करते रहेंगे, और हर एक का एक समय होता है, उस समय के पर टाइम के टाइम पे नहीं काम किया तो वो नहीं कर सकता, फिर मुश्किल हो जाता उसके लिए। सो कमिंग बैक टू माय टॉपिक, डेविड कॉल्ब, बॉयस टाइप डेविड कॉल्ब, हु इज डेविड कॉल्ब, ही सेज ऑन एक्सपीरियंशियल लर्निंग इज इंट्रोड्यूस्ड एट अनिस क्लासेस वेयर वी सी दैट वी आस्क आवर चिल्ड्रन themselves, they have to prepare the PPT and present. That is what we call practically teaching them how to do things. We have got multiple boards from last 20 years. 20 साल पहले से मेरे पास multiple board है। मेरे बस में ना मैं सीलिंग को भी black paint मारू। अभी black paint नहीं white paint, क्योंकि अभी हमको marker pen से लिखना है।
क्लास में एक से ज्यादा बोर होना चाहिए, घर में भी बोर होना चाहिए. सो लर्निंग इज अ प्रोसेस वेयर बाय नॉलेज इज ट्रीटेड, नॉलेज इज क्रिएटेड थ्रू द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एक्सपीरियंस. सीधा बाय सीधा लर्निंग और बात को करके समझना. जब तक एक बच्चा सम नहीं करेगा उसी टाइप का, आप कभी भी देखो मेरे बच्चों से पूछो, मैं जब भी एक सम करेगा तो मैं उसको ऐसे टाइप का दो और सम करूंगा जिसको मैं बोलता हूँ अमर अकबर एंथोनी, अमर अकबर और एंथोनी, तो बच्चों के दिमाग में जाता. अगर आपने एक सम बता दिया बच्चों को समझ में नहीं आया, दूसरा सम बच्चों को से करवाओ तो आधा कर लेता, फिर तीसरा टाइम बच्चों से दोबारा करवाओ नंबर चेंज करके. सारे टीचर को भी मैं बता रहा हूँ, तो तीन मरतबा करने से बच्चे के दिमाग में बैठ जाता, हाँ अभी समझ में आया. Tawfiq Sheikh has raised your hand. Why have you raised hand? I don't know. I'll answer you later on. Next slide. Please type if you have asked some questions. भाई लोग थोड़ा बाउंसर है, सर के ऊपर से जाएगा, लेकिन ये देख लो. Try to understand this. Especially teachers. Experiential cycle है, learning cycle. Active experimentation मतलब हमको खेलना पड़ेगा मैथ्स के साथ. पहले जमाने में होता ना वर्कबुक वर्कशीट्स, वो अभी खत्म हो गया. अभी कोई स्कूल वाले, पहले कमीशन भी मिलता था वर्कबुक का नवनीत का, लेकिन अभी वो स्कूल वाले को तो करने का टाइम नहीं है तो दे देते हैं वर्कशीट्स. आप वर्कशीट सेव करो, आपको बहुत मिलेगा मैथमेटिक्स से वर्कशीट्स. किसी भी टाइप को जैसा कैलकुलस, उसको इम्बाइब करना. सर इम्बाइब लिखो, IMBIBE. इम्बाइब करने के लिए आपको उसके ऊपर काम करना पड़ेगा, जिसको मैंने कहा रिपोर्स. तो एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन क्या, टीचर ने तो पढ़ा दिया, आप कितना घर बैठ के करते हैं उसको. असेसमेंट फॉर लर्निंग, ब्रेक टाइम इसलिए दिया कि बच्चा बैठ के करे उसको, वर्कशीट सॉल्व करे, एक्सरसाइज को सॉल्व करे, कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस खुद वो रियलाइज करे. देखो एक दो वर्ड है, दो वर्ड इंग्लिश का, वर्ड है कॉन्क्रीट और एब्स्ट्रैक्ट. जो इंग्लिश टीचर है उसको समझ में आएगा. लक्ष्मी मैम अगर लेक्चर अटेंड करे तो उसको समझा देना, मैं नहीं समझा रहा. और रिंकू मैम कैन ऑल्सो एक्सप्लेन कॉन्क्रीट एंड एब्स्ट्रैक्ट. ये कॉन्क्रीट लिखो सर एंड एब्स्ट्रैक्ट, ये दो अलग अलग वर्ड है, इसको एंटीथेसिस बोलते हैं. एंटीथेसिस समझते हैं, ANTI. हाँ ये सब टाइप करो बच्चों लोग गूगल में, मजा आएगा पढ़ने में. अरे बहुत इंटरेस्टिंग है पढ़ने में, ऐसे चीजें मार्केट में आते हैं ना, आप लोग मजा आता. ANTITHESIS. जैसे फॉर एग्जाम्पल दो वर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, रिमेम्बर, कंसील और रिवील. बहुत फैंटास्टिक वर्ड है, याद रखो बच्चों लोग, कंसील और रिवील. देखो हम सट्टा पूरा नहीं बताएंगे, कंसील कर रहे, आपको थोड़ा सा आइडिया दे रहे, ट्रेलर बता रहे, वो रिवील है. तो दो बहुत इंपॉर्टेंट है, रेवलेशन एंड कंसील, कंसील कंसीलमेंट, CONCEAL, कंसील एंड रिवील. कंसील्ड एंड रिवील्ड मत लिखो सर, ईडी मत लिखो, पास्ट टेंस मत लिखो, कंसील एंड रिवील. ये सिनोनिम एंटोनिम भी सीखा रहा हूं मैथ्स में. तीसरा रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन है. रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन है मतलब मैंने जो किया किसी टीचर से चेक करा, जैसे तन्मय ने मुझे अपना पीडीएफ भेज दिया, मैं तन्मय के हर पेज पे उसके पीछे सम्स करके दूंगा उसको एड ऑन. तो ये रिफ्लेक्शन है कि मैंने जो लिखा वो सही लिखा क्या. हमारे टीचर से चेक करा के लो, पहले बच्चों लोग क्या करते थे, पहले के टीचर से बुक चेक करते थे बच्चों के, आजकल चेक नहीं करते. भाई लोग मेरे क्लास के बच्चों लोग जरा प्लीज इस पे चले जाओ यूट्यूब पे, यहाँ पे 100 के आसपास हो गया है, किसी को मिस नहीं होना चाहिए मेरा लेक्चर. फुसिलत एक्सप्लेन कर रहा हूँ सर, फुसिलत अरेबिक वर्ड है, कंप्लीट एक्सप्लेनेशन आराम के साथ. तो रिफ्लेक्टिव एक्सपीरियंस ऑब्जर्वेशन के बाद मैं बोल रहा था कि सट्टे का बुक अगर मेरे को भेजेगा ना तो मैं आपको सट्टे में और सट्टा ऐड करके दूंगा. सट्टा हम प्रिंट नहीं करते, बच्चों को बनाना है सट्टा, लेकिन जो पीडीएफ फॉर्म में ले सकते. गूगल डॉक्स, कितने लोग गूगल डॉक्स मालूम है, गूगल डॉक्स में आप मैथ्स में क्विज खेल सकते. क्विज मैथमेटिक्स का क्विज समझा कभी तुमने, शंभू राजे हाथ ऊपर किया, क्या कुछ पूछना तो टाइप करना मेरे भाई. देखो कॉन्क्रीट के नीचे एब्स्ट्रैक्ट आया. कंसेप्चुलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो शाहरुख सर बताएंगे. सर का भी लेक्चर आपका, हाँ, कि वाई इक्वल टू एक्स से मैंने आज पूछा बच्चों को, वाई इक्वल टू एक्स भाई क्या है, तो ग्राफ है सर, जो ड्रॉ करके देखो वाई इक्वल टू एक्स. पेरेंट्स के लिए भी बहुत सिंपल है कंसेप्चुलाइजेशन. अगर मैं भी किसी को बोलूंगा वाई इक्वल टू एक्स क्या है तो वो नहीं बता पाएगा, लेकिन अगर मैं ड्रॉ करके बताऊं आपको वाई इक्वल टू एक्स क्या है तो फौरन बच्चे के दिमाग में जाएगा. y इक्वल टू एक्स के अलग अलग नाम है, आइडेंटिटी फंक्शन भी बोल सकते हैं. ऐसा एक लाइन है जिसका स्लोप 1 है, ऐसा एक लाइन है जो 45 डिग्री का लाइन बनाता है. तो y इक्वल टू एक्स के पीछे हम एक घंटा बात कर सकते हैं. तो ये ड्रॉ करके जब उसको दिखाया, देखो ये लाइन का नाम है y इक्वल टू एक्स,
हाँ कितने लोगों को समझ में आया? इसका नाम है वाइकुल टैक्स, इसके पीछे बहुत राज है। तो अभी ये क्या हो गया, जो कॉन्क्रीट आपने सीख लिया, आपने एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन किया, कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस किया, रिफ्लेक्ट किया, उसको क्या है अभी आप उसको आपको कंसेप्चुअलाइजेशन करना है। अभी y इक्वल टू x सर लिखो, ये हो गया ग्राफ, बोर्ड पे लिखेंगे ग्राफ में या टाइप करो चैट बॉक्स में। ये ग्राफ में भी आया, ये फंक्शन में भी आया, ये स्ट्रेट लाइंस में भी आया, ये एरिया अंडर द कर्व में भी यूज होगा। इमेज किस में होता सर? इमेज फंक्शन में होगा, इमेज में भी आया, इसका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी आया, ये वन वन और मेनी वन भी हो गया, डोमेन रेंज भी हो गया, इसमें एरिया अंडर द कर्व में भी इसको हम यूज कर सकते हैं, और सबसे बड़ी बात सट्टा मारने में भी यूज कर सकते हैं। इसको इसको ग्राफ से कैसे सट्टा मार दे, जेडब्ल्यू का बुक है, एक लेक्चर लेंगे हमारे शाहरुख सर। कौन सा बुक था सर, बुक का नाम बताने में कोई हर्ज नहीं, हाउ टू यूज ग्राफ टू सॉल्व सम्स। हाँ देखो बुक है, चलो मार्केट में लिख लो, हाउ टू यूज ग्राफ, प्ले विद ग्राफ्स, प्ले विद ग्राफ्स। कितने लोगों को पहली बार मालूम पड़ा ऐसा भी बुक मार्केट में रहता? अरे मार्केट में बहुत सारे चीजें, लेकिन उसको बताएगा कौन, समझेगा कौन? इसलिए हम बिंदास बता रहे सब चीजें, किसी कंप्यूटर को समझना है चलो तेरा भी भला हो जाए, लेकिन बच्चों को पढ़ाओ, नॉलेज तो दो। प्ले विद ग्राफ टाइप करो सर, वेरी वेरी गुड, वेरी इंपॉर्टेंट बुक। नेक्स्ट स्लाइड, हाँ पढ़ो बच्चों लोग, इंग्लिश इसका अच्छा है, पढ़ो, एक मिनट देता हूँ, पढ़ो जो बुक में लिखा पढ़ो। मेरा ये टॉपिक ये था कि पढ़ाई कैसे करना, थ्री इडियट्स पिक्चर कैसा ना, पूरा पिक्चर तो नहीं दिखा सकता मैं, लेकिन पढ़ाई का तरीका बता रहा हूँ कि पढ़ाई कैसे करना चाहिए। तो समझा था ना आमिर खान, टीचर्स को भी पढ़ाई कैसे कराना चाहिए, तो बताओ ना कैसे पढ़ाई करेंगे आप बच्चे लोग, पढ़ो जरा उसको। स्टेज वन कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, एडजेक्टिव ऑफ एक्सपीरियंस इज एक्सपीरियंशियल। द लर्नर cannot merely by reading or observing. The learner cannot learn merely by reading or observing. जो हम पहले करते थे हमारे बचपन में, he needs to actively participate in the experience by feeling it with all the five senses. सर जरा five senses को type करने बोलो बच्चों लोग, जरा five senses type करो chat box में। फाइव सेंसेस क्या करा अबरार, फाइव सेंसेस क्या क्या होते बच्चों लोग, जरा लिखो जल्दी से। एनीबडी सर लिख गया किसी ने? हाँ द आइडिया इज टू इमर्स इन द एक्सपीरियंस एंड लर्न। व्हाट आर द फाइव सेंसेस? पेरेंट्स, टीचर्स, फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, एक्स स्टूडेंट्स, एल्यूमिनाई, ऑफिसर्स, please tell me what are the five senses? Touch or hear, smell, vision, taste. हाँ ये सब जरूरी है, this is very important boys, पढ़ाई करने में ये सब होना चाहिए। और सबसे उसमें important ये है ना, हाँ vision भी, और सबसे important है और सुनना। देखो भगवान ने हमको एक मुंह दिया और दो कान दिए, मैं बोल रहा हूं सुन रहे, मेरे से ज्यादा आप एब्जॉर्ब कर रहे हैं। अगर आपने एक कान में गाना लगाया है और एक कान में मेरी बात को सुन रहे तो आपके दिमाग में नहीं जाएगा, ये बात समझ के लो, आपको समझना है कि क्या बोला जा रहा है। सेकंड इज रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन। व्हाट इज रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन? दिस इज द सेकंड स्टेज वेयर द लर्नर रिफ्लेक्ट्स एट द सिचुएशन बिफोर फॉर्मिंग एनी ओपिनियन। The learner must reflect upon the present by connecting it to his past experience. मैंने अभी बोला आपको, अगर आपने 8, 9, 10 को अच्छे से नहीं पढ़ा, आपने 8, 9, 10 में hots नहीं किया, sir, hots देखो ना, आपको 11, 12 में सट्टा मारने को आएगा ही नहीं। मैं आपकी क्या बात कर रहा हूं बच्चों का, टीचर को नहीं आएगा सट्टा मारने। जो टीचर 8, 9, 10 को नहीं पढ़ाता उसको 11, 10 को पढ़ाना मुश्किल है, पढ़ा पाएगा लेकिन सट्टा नहीं मार पाएगा। वो अपना थियोरेटिकल मेथड है ना, वो जो ईमानदारी का कंसेप्ट है बोर्ड में, महाराष्ट्र बोर्ड के लिए, वो पढ़ा सकते हैं लेकिन सट्टा नहीं मार सकते। सट्टा लिखो सर, सट्टा।
थॉट्स लिख लिया, HOTS, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स, प्लीज राइट इट डाउन. अगर आजकल आप गूगल करके ना हमारे इसमें भी मिलेगा आपको, हॉट्स सम एट अनीस क्लासेस. अंसार को बोला अंसार ऐसा आना चाहिए, हॉट सम एट अनीस क्लासेस. हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल टाइप करो. द लर्नर क्रिएट थ्योरीज टू एक्सप्लेन हिज एक्सपीरियंस. इन दिस स्टेज द लर्नर गैदर्स एंड एनालाइजेस द इन्फॉर्मेशन एंड ड्रॉज कंक्लूजन. जो कंक्लूजन तुमने जब एग्रीगेट किया सोशल मीडिया से या किसी क्लासेस के नोट से, उसको फिर हमको बुक में लिखने के बाद उसका कंक्लूजन ड्रॉ करो. समटाइम्स इट मे चैलेंज द प्री एग्जिस्टिंग कंसेप्ट. हाँ, मेरे क्लास में एक लड़की थी, उसका नाम है एकता सिंह. मैं बार बार बताता हूँ, मैं कम से कम 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ. आरडी कॉलोनी में रहती थी. वो क्या करती थी, उसके पास एक बुक था, वो बुक को फाड़ दी थी. सुना बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, मेरे बच्चों को मैंने बहुत बार बताया. बुक को फाड़ के फिजिक्स का एक बुक होता था SY गंभीर का, तो उसको दो कर देती है. दो करने के बाद पार्ट वन अलग, पार्ट टू अलग. हर पेज के बीच में उसके डैड R&D में था ना, तो गवर्नमेंट का मामला, तो फ्री में वो पेज आता था, ब्लैंक शीट. तो हर पेज के बीच में एक ब्लैंक शीट लिखती थी. पढ़ने का तरीका बता रहा हूँ बच्चों लोग, टेक्स्ट बुक को फाड़ने की बात कर रहा हूँ मैं. पेरेंट्स डर जाएंगे, बच्चा टेक्स्ट बुक क्यों फाड़ रहा है. फिर अभी जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि उस जमाने में ये PDF वगैरह नहीं था ना, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है उस जमाने का. और वो हर पेज पे क्या करती थी. आज मैंने क्या चालू किया, आप मेरा YouTube वीडियो देखो, मैंने वो बुक के पेज के ऊपर सम करना चालू किया, जो मेन बुक होता है ना उसके पेज पेज. फिर कॉन्स्टिट्यूशन के पहले का पेज है, उसमें भी सम्स कर सकते हैं. हर पेज के बीच में एक पेज लगा दिया और उस पेज में ऐसी चीजें लिखने का जो उस पेज से कनेक्टेड चीजें है. पेंसिल से लिखो या पेंसिल लिखो या मार्कर से लिखो. आप पहली बार जब लिखेंगे ना, वो आपको लगेगा बहुत भारी चीज लिखा मैंने. कुछ दिनों के बाद, जैसा ये बता रहा, कि आप खुद चैलेंजिंग हो जाएंगे कि मैंने जो प्री एग्जिस्टिंग कंसेप्ट लिखा ना, और ये तो बहुत लल्लू पंजू है, मुझे और कुछ अच्छा लिखना चाहिए. तो आप फिर क्या हो गया, आप सेकेंड लेवल पे आते. जैसे मैं बताया ना, आप पहले अगर मंजूर MFN नहीं किया और मंजूर त्यागी किया तो प्रॉब्लम है. आपको पहले MFN करना, फिर मंजूर त्यागी करना. मैंने हमेशा बोला है, SPI में 60 बच्चे है, पूरे महाराष्ट्र का क्रीम मले उठाते हो लोग. 1,00,000 बच्चों में से एग्जाम देने के बाद 320 को इंटरव्यू को बुलाते, 60 बच्चे लेते हो. उनके यहाँ 60 में से सिर्फ 40 ही बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हुए. उसका मैंने ड्रॉबैक बताया, ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूँ मैंने ड्रॉबैक नाम लेके, कि वो लोग डायरेक्ट मंजूर त्यागी कराते उनके स्कूल में. उससे क्या होता है, जिन बच्चों का कंसेप्ट क्लियर नहीं है वो फर्स्ट अटेम्प्ट में इंडिया क्लियर नहीं कर सकता है. मैं ऐसी बच्चों की बात कर रहा हूँ जो SPI में एडमिशन है, जो महाराष्ट्र का सबसे बेस्ट कॉलेज है आफ्टर 10th इंडिया के लिए, मेरे से अच्छा. 60 मलई जमा किया उन्होंने, लेकिन उनके 40 बच्चे पास होते. तो मैंने पूछा उनको 20 बच्चे क्यों नहीं पास होते, मैंने उस पर रिसर्च किया. तो वहां के बच्चे भी मेरे पास क्लास को आते पढ़ने के लिए. तो मेरे को ये पता चला कि वहां के जो टीचर है ना, डायरेक्ट मंजूर त्यागी सिखाते हैं. टेक्स्ट इट फॉर ग्रांटेड कि बच्चे बहुत होशियार है. बच्चे भी टीचर को बोलते, सर हमको सब आता, हमको सिर्फ कैलकुलस सिखाओ. हम कैलकुलस सीखने के लिए कुट्टी सर के पास जाएंगे और आते भी 10-15 दिन के लिए, और उनको सिर्फ कैलकुलस सीखने का रहता. फिर उनको मेरे को समझाना पड़ता, भाई कैलकुलस के लिए पहले एल्जिब्रा आना चाहिए. फिर एल्जिब्रा के सट्टे आते ना, तो कैलकुलस खुद कर लेते हो. याद रखो ये बात, पहला MFN करेंगे, 7 स्टेप्स है अनीस क्लास में. पहले MFN करेंगे, फिर मंजूर त्यागी सॉल्व करेंगे, फिर पियर्सन करेंगे, फिर VSAQ करेंगे. सर लिखो VSAQ, वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन. फिर उसके बाद आप RD शर्मा सॉल्व करेंगे, फिर आप ऑब्जेक्टिव मैथमेटिक्स सॉल्व करेंगे, फिर अनीस कुट्टी का सट्टा समझ में आएगा. आज भी मैं बहुत सारे सम सुबह समझा रहा था, मैंने मार्क करके दिया है. जो सम समझ में नहीं आया वो शाहरुख सर को बोलो, नेक्स्ट लेक्चर में समझाए. सर मैं लिख नहीं पा रहा था, ये बहुत बड़ा मसला है. हम लोग ट्रेडिशनल टीचर है ना, हमको पेन से लिखने को नहीं आता. एडमिट कर रहा हूं मैं सर ऑन YouTube प्राइम टाइम पे. ये सीखना पड़ेगा अपने को, नहीं तो अपन पीछे रह जाएंगे. हमारे पास नॉलेज बहुत है, लेकिन अगर हम टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट नहीं करेंगे, हम प्रेजेंटेशन नहीं बनाएंगे, हम PPT नहीं बनाएंगे, हमको ये सब लिखने को नहीं आएगा, तो हमको बाजू में हमेशा एक अलेक्सा बिठाना पड़ेगा. बच्चों को पूछोगे सर मेरा अलेक्सा कौन है, जाने दो. दिस इज द फाइनल स्टेज वेयर द लर्नर अप्लाइज व्हाट ही हैज लर्नड व्हाइल लर्निंग बाय डूइंग. हाँ, खुद होकर समझ करेंगे ना बच्चों, खुद का नोटबुक बनाएंगे ना, तो आपको समझ में आएगा. द लर्नर कैन एंटर अ लर्निंग साइकिल एट एनी स्टेज, हाँ, बट मस्ट गो थ्रू ऑल द 4 स्टेजेस टू कंप्लीट दिस लर्निंग साइकिल. ये अनीस क्लासेस में होता है भाई. आप किसी भी दिन एडमिशन ले लो, आप 2 महीने के बाद भी एडमिशन ले लो, हम आपको स्टार्टिंग से पढ़ाएंगे. आप पढ़ाने के बाद भी महीने भर से हम पढ़ा रहे, उसके बाद फिर बोला सर मेरे को नहीं समझता, दोबारा पढ़ाएंगे. हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है.
लेकिन आपको पूछना है, प्यासे को जाना पड़ता कुआ के पास, कुआ प्यासे के पास नहीं आएगा। ऑन डिमांड लेक्चर और हैंड होल्डिंग लेक्चर हम देते हैं उन्हीं बच्चों को जिसने फीस भरा है, ये भी बताता हूँ। तो जिन्होंने फीस भरा है उसको हम ऑनलाइन भी दे रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एनेबल्ड क्वेश्चन आंसर्स और क्वेश्चन सेट भी दे रहे हैं और बहुत सारी चीजें हम कर रहे हैं। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये पेरेंट्स को पता चलने के लिए कि अगर आपके माँ बाप को पेरेंट्स के बच्चे बोलते हैं मला कळलंच नाही, मला समजत नाही, ते काय शिकवतात, अरे बाळा तुला काही नाही समजलं, आम्ही 10 वेळेस तुला शिकू, तू लेक्चर बसतो का ते बघ, तू बसतोय मोबाईल लावून आणि पबजी खेळतोय, तुला कुठून कळणार काय चाललंय। आणि पेरेंट्स को लगता और हर पेरेंट्स को लगता जो बच्चे बोलते वो सच बोलते, सच के सिवा कुछ बोलते नहीं। इसीलिए हम लोग ऑनलाइन आके आपको समझा रहे हैं, आपके बच्चे अगर हमारा लेक्चर अटेंड करेंगे ना ऐसा हो ही नहीं सकता, उसको नहीं समझ में आया। मेरा डायलॉग है, 10वीं के बाद अगर अनीस क्लासेस का लेक्चर होता है, आपका बच्चे ने एडमिशन लिया और उसने अगर एक भी लेक्चर नहीं छोड़ा अनीस क्लासेस का, मैं आपको स्टैम्प पेपर में लिख के देता हूँ कि बच्चा एनडीए पास होगा। मैं ये डायलॉग है ऑन पेपर बोल रहा हूँ, मैं ऑन रिकॉर्ड। 10th के बाद आपका बच्चा मेरे पास आया, 3 साल के लिए आपने मेरे बच्चे को, आपके बच्चे को मेरे हवाले किया, आपका बच्चा मेरा हुआ, मैं जो कर रहा हूँ या मेरे क्लास में जो हो रहा है, कुछ भी हो, आड़ा टेढ़ा जो भी हो, ऑर्गेनाइज डिसऑर्गेनाइज रैंडमनेस whatever you call, dexterity bowler, whatever you call, if that particular boy does not miss any of the lectures at Anis classes, I assure you that particular boy will pass his NDA exam. इससे पहले मैंने आपको example दिया शुभम कड़ का, आदित्य कदम का, ये बच्चों ने 6 महीने क्लास किया सिर्फ 6 महीना, लेकिन NDA पास हो गए। शुभम कड़ तो ऑफिसर हुआ, सेलेक्ट हुआ, फर्स्ट अटेम्प्ट में फार्मर का बच्चा है, SPI का भी नहीं है, सैनिक स्कूल का भी नहीं है, 12th अभी 12th पास नहीं हो, 12th का रिजल्ट नहीं है उसका, उससे पहले ऑफिसर हो गया, रिकमेंड हो गया। मैं मेरे घर की बात कर रहा है, ऐसे 4 बच्चे मेरे, तो ये ऐसा भी नहीं कि मैं सिर्फ ब्लाबला बोल रहा हूँ, मैं आपको स्टैटिस्टिक्स के साथ बता रहा हूँ। 5.5 जो बच्चे मेरे ऑफिसर है, ज्यादा मैं मार्केटिंग नहीं करता, नाम नहीं लेता, क्योंकि आप बड़े बड़े पोस्ट पे है और फिर उनको प्रॉब्लम हो जाता है, सिक्योरिटी इश्यूज है, इसलिए मैं ज्यादा उसको मार्केटिंग नहीं करता। शौर्य वीर चक्र मिलेला बच्चा भी मेरे पास घर 8th से 12th मेरे पास पड़ा है, उसका नाम नहीं बोलता मैं, अभी आज का सिचुएशन भी ऐसा बोलना पड़ता नहीं। मैं पहले क्लेम भी नहीं करता था कि मेरे वजह से हुआ, लेकिन आजकल क्या है मार्केटिंग का जमाना है, बोलना पड़ता है, तो लोग बोलते हैं यार ये सच बोल रहा है गलत बोल रहा है, इसके लिए बताना पड़ता है। नेक्स्ट, क्योंकि तो आजकल होता है ना एक ही बच्चा होता है और 3 अलग अलग क्लास के पोस्टर पे होता है। हाँ सी बच्चे लोग, कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, व्हाट इज कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, अकोमोडेटिंग होना चाहिए, गेटिंग थिंग्स डन, लीडिंग, टेकिंग रिस्क, हाँ बिंदास रिस्क लेने का। तो बहुत सारे बच्चे टेस्ट नहीं देते, बाप रे मेरे समझ में नहीं आता बच्चों लोग, मेरे को पता नहीं, पेरेंट्स को भी बोल रहा हूँ, हमने मंडे टू संडे टेस्ट रखा था, मैंने सैटरडे संडे बंद कर दिया, मंडे टू फ्राइडे टेस्ट रख रहा हूँ, और सैटरडे संडे को मैंने बंद किया कि मंडे टू फ्राइडे टेस्ट नहीं दिया, बच्चे टेस्ट दे, अगर वो टेस्ट ही नहीं देंगे 0 मिलने दो, कैसे एनालाइज करेंगे अपने आपको। टेस्ट को लिखना भी एक स्किल है, आपको कैसे मालूम पड़ेगा, उसको उर्दू में हम बोलते हैं मुहासबा, लिखो उसको सर, ये बहुत अच्छा वर्ड है, और इसलिए उसको खुद को मालूम पड़ेगा कि मैं कहाँ पे हूँ, फिर वो बोले पेपर चांगले गए अपन भी पास जा रहा नहीं, ऐसा थोड़ी होने वाला है, खेल थोड़ी है, 1% रिजल्ट है, 8 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं, सिर्फ 8 लाख बच्चे में 8000 ही रिटर्न एग्जाम पास करते हैं, SSB के बाद 800 लेने वाले, 400 ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और हम टेस्ट ही नहीं दे रहे। पेरेंट्स को बोलो मेरे यहाँ हर रोज टेस्ट होता है, मंडे टू फ्राइडे रोज, आज भी होगा, आज नहीं होगा कल होगा, ईद रहेगा तो भी होगा, क्लास को छुट्टी नहीं है, मैं खुद पढ़ाऊंगा, क्योंकि अगर ईद को छुट्टी दे तो फिर दिवाली को भी देना पड़ेगा, और मेरा कंसेप्ट ही नहीं है 365 का, क्लास का मेरा कंसेप्ट है 365 कम पढ़ते बच्चों को, ये तो प्रॉब्लम है हमारा, इंडिया का कोई भी स्कूल 180 दिन से ज्यादा नहीं चलता, इसके तो स्कूल का रिजल्ट अच्छा नहीं रहता, कोई भी स्कूल इंडिया का आप देख लो 180 दिन से ज्यादा नहीं चलता। मुझे, मैं जो बच्चे लोग स्कूल में आते ना ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ ना, तो मुझे वो 180 दिन दो जो आपके बच्चे जिस दिन स्कूल नहीं जाते, काफी है मेरे लिए, मैं अपने आप को पिच कर रहा हूं, मार्केटिंग कर रहा हूं, प्लीज दोज आर नॉट स्टेइंग इन पुणे और दोज डोंट वांट टू सेंड द चाइल्ड ड्यूरिंग ऑफलाइन, वी विल कंटिन्यू विद द ऑनलाइन क्लासेस ऑन डिफरेंट प्लेटफॉर्म। जूम के ऊपर अभी प्रॉब्लम्स है, तो गूगल मीट पे भी होगा, TCS का एक प्लेटफॉर्म है और माइक्रोसॉफ्ट टीम का प्लेटफॉर्म है, हम 3 अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आएंगे, जब तक जूम चलेगा चलने दो, क्योंकि अभी हम लोग अकस्टम्ड है, जब सुप्रीम कोर्ट का रूल डिसाइड होगा कि जूम बैन है, दूसरे दिन हमारा नया प्लेटफॉर्म होगा, जैसा हमने लॉकडाउन में किया, जैसा क्लास लॉकडाउन में किया हमने इमीडिएटली ऑनलाइन क्लास चालू किया, कोई ये नहीं बोल सकता कि किसी तुम्हारे बच्चों का टाइम वेस्ट कर दिया, और सुबह 6 बजे लेकर रात के 10 बजे तक क्लास चलता था,
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है सर्विस देना। तो ये मैं आपको ये बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने जो बोला कि जो पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल भेजते हैं, स्कूल में क्लासेस होते हैं, मुझे आप अपने बच्चों का वो दिन दे दो जहां जब वो स्कूल नहीं जाता। सैटरडे संडे छुट्टी होता, महीने के 8 दिन हो गए, दसरा हो गया, दिवाली हो गया, 2 महीने समर के हो गए, 1 महीना दिवाली का हो गया। आप देखो पूरे साल भर में 180 दिन ही बच्चा स्कूल जाता है। तो मुझे वो 180 दिन का पैम्पलेट बनाने वाला हूं मैं, सदफ मैम 180 डेज प्रोजेक्ट वेर वी विल टीच द चिल्ड्रन ओनली व्हेन दे आर नॉट गोइंग टू स्कूल, होम स्कूलिंग कॉन्सेप्ट या नो स्कूलिंग कॉन्सेप्ट या अनस्कूलिंग कॉन्सेप्ट, ये सब कॉन्सेप्ट है, होम स्कूलिंग टाइप करो सर। कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, अकोमोडेटिंग, गेटिंग थिंग्स डन, लीडिंग, टेकिंग रिस्क, इनिशिएटिंग, बीइंग अडैप्टेबल, बीइंग प्रैक्टिकल, हाँ बी प्रैक्टिकल, डाइवर्ज, डाइवर्जेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको मैं बोला सोनावली में, मैंने आपको एक कीवर्ड दिया है, उसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग, स्कैटरिंग। देखो हमारा लाइट थ्योरी है ना, लाइट को हम बोलते हैं वेव भी है और पार्टिकल भी है। फिजिक्स में 2 कंसेप्ट है, क्लासिकल भी और मैकेनिकल भी। लिखो सर, लाइट को ड्यूअल नेचर है, ड्यूअल, ये वर्ड लिखो, ड्यूअल, DUAL, ड्यूअल नेचर। वैसे बच्चों को भी ड्यूअल नेचर है था, हमको उसको ट्रीट करना पड़ेगा पार्टिकल भी और उसको एज अ वेव भी। तो ये इसको बोलते स्कैटर्ड थ्योरी, कल आएगी मैम बात करेगी उस पर्सनली मैम। तो स्कैटरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। स्कैटर थ्योरी क्या है तो बोलेंगे स्कैटरिंग का मतलब क्या हो, तो डाइवर्जन से याद आया, उसको इमेजिनेशन करना पड़ेगा कि किस तरह से अमर अकबर एंथनी 3 डिफरेंट टॉपिक का सम एक साथ कैसे पढ़ लेगा, या 3 डिफरेंट कंसेप्ट यूज करने वाला सम कैसे करेगा, जिसको मैंने इंट्रोड्यूस किया है, इसका पैम्पलेट बना है, मैंने अभी मार्केट में डाला नहीं है। इसको बोलते प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, PBL। बच्चों लोग टाइप करो, प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग, पर्पस बेस्ड लर्निंग, इंटरनेशनल कॉन्सेप्ट है। 5 बच्चों को या 3 बच्चों को टीम बना के एक सम देंगे और इसको क्रैक करो, और उसको बोलेंगे ओपन बुक, तो गूगल कर, कुछ भी कर, क्या भी कर, आंसर ला, लेकिन कम टाइम में, टाइम फ्रेम में। तो ऐसे क्वेश्चन हमको चाहिए। अभी वो क्वेश्चन मार्केट में नहीं है, पॉन्ड्स में है, डॉलर्स में है, इंडियन रुपीज में सम्स नहीं है, अभी हम बना रहे उसको। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों लोग, ब्रेन स्टॉर्मिंग, सर लिखो ब्रेन स्टॉर्मिंग। हम बच्चों को टाइम देते सोचने के लिए, उनका सट्टा यूज कर दे। एक वेदांत अड़के करके लड़का, मैं नाम लेता हूं उसका क्योंकि उसका, वो मेरा टीचर है। हजरत अली ने कहा किसी ने अगर आपको 1 अरबी सिखाया तो वो आपका गुलाम है, उस्ताद बन गया गुलाम, चाहे मुझे मार दे काट दे। वेदांत अड़के मेरा स्टूडेंट है, 12th दिया है, अभी कोल्हापुर में इंजीनियरिंग कर रहा, NDA पास होना चाहिए था, लेकिन हमारा सिस्टम ही इतना खराब है, पेरेंट्स के इतना प्रेशर है कि इंजीनियरिंग करने लगा तो फिर नेक्स्ट अटेम्प्ट दिया ही नहीं उसने, पढ़ा ही नहीं। तो मैंने उससे सीखा बहुत सारी चीज, सट्टा मारना पाइथागोरस ट्रिप्लेट में। तो हमारे यहाँ ब्रेन स्टॉर्मिंग होता है हमारे क्लास में, हम बच्चों को चांस देते बात करने के लिए, भाई बोलो, भाई तू बोल, हमको समझा। और मैं एडमिट करता हूं, भाई मेरे को नहीं आता, समझा, मैं कभी अपने आप को नहीं मानता हूं कि मैं बहुत ग्रेट हूं, अभी भी टीचर हूं, अभी भी स्टूडेंट हूं, रोजाना सीखता हूं नया चीज है, और बहुत है मार्केट में सीखने के लिए। सर सिर्फ मैथ्स, बाकी तो सब सब्जेक्ट पढ़ाता था, अभी मैथ्स को भी अगर मेरे को सीखना ना, मैं मरने तक सीख सकता हूं, इतना कंटेंट मार्केट में, वो भी फुकट, किसी भी क्लासेस के वेबसाइट पे आपको फुकट मिल जाएगा सेट। ब्रेनस्टॉर्मिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चों को बिठा के सोचने लगाओ। मैं बताया ना आपको गॉबलेट्स, गॉबलेट्स के हिसाब से सोचो, एक पजल आया उसमें खेलो, कभी क्विज करो, ऐसा स्कैटर करो ना, बोर हो गया वो एक ही बुक से सम कर रहा, तो कभी बोलो पजल्स इन ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व करो, क्विज इन ट्रिग्नोमेट्री सॉल्व करो, पीयर लर्निंग करो। SPI के बच्चों ने अपना ग्रुप बनाया और वो दो लोग मिलकर अपना PPT बनाते हैं, अभी हमारे टीचर्स PPT बनाते हैं तो हम लोग सब एक दूसरे को हेल्प करते हैं। ये आसिफ सर का PPT है, मैं यूज कर रहा हूँ, लेकिन आसिफ सर ने जो बात किया था कुछ और बात किया था, मैं जो बात कर रहा हूँ अलग बात कर रहा हूँ। ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, मैं भूल गया था इसके बारे में, ब्रेन स्टॉर्मिंग, इसके ऊपर मैं बात करूंगा नेक्स्ट इंशाल्लाह। और बहुत इंपॉर्टेंट है बींग ओपन माइंडेड, अपने दिमाग को खुला रखो। मराठी में अमित तला म्हणतो पालता घड़ा, पालता घड़ा कभी पास होना नहीं। पालता घड़ा मतलब क्या माना गया, पानी का जो टैप होता है ना टैप, उसके नीचे अगर आपने बकेट को उल्टा रख दिया क्या फायदा, फ्रस्टम बना के रख दिया। फ्रस्टम का फॉर्मूला आता है, चलो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम, फ्रस्टम ऑफ कोन सिलेंडर, फ्रस्टम पता है क्या नाम सुने, फ्रस्टम बिकॉज ऑफ फ्रस्टम, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है फ्रस्टम का भी। फ्रस्टम में पानी अगर टिप टिप भी गिरता रहेगा, लीक वाला पानी भी रहेगा, तो वो पानी वो भर जाएगा एक ना एक दिन बकेट, लेकिन अगर आपने बकेट को अपने उल्टा रखा तो उसके अंदर नॉलेज मिलेगा क्या,
कभी नहीं मिलेगा। उसने अपने आप को ओपन माइंडेड रखो, ऐसा मत समझो मेरे को सब आता। मौत तक सीखना है। जिन बच्चों को मैंने कैलकुलस सिखाया वो बच्चे आज बड़े बड़े ऑफिसर्स हैं, आर्मी नेवी एयरफोर्स में। वो लोग, उनका नाम मैं नहीं ले चाहता, वो लोग देहरादून में बैठ के सिलेबस को रिवैम्प कर रहे हैं। रिवैम्प लिखो सर, रिवैम्प। और आई एम प्राउड टू से दैट दे आर माय स्टूडेंट्स। वो मुझे पूछते भी है, मैं उनका नाम नहीं ले चाहता, लेना चाहता कि वो सिक्योरिटी रीजन से पूरा सिलेबस को रिवैम्प किया। अभी ड्रोन से टेक्नोलॉजी चेंज हुआ, REVAMP। हाँ, पालता घड़ावर पानी, बराबर है। नेक्स्ट कन्वर्जिंग, जैसे डाइवर्जिंग है ना, देखो ये डाइवर्जिंग का ऑपोजिट है कन्वर्जिंग, एंटीथेसिस। अकोमोडेटिंग का ऑपोजिट है एसिमिलेटिंग। अनलाइक को लाइक बनाने का काम है। कॉस का फॉर्मूला क्या है बच्चों? कॉस का फॉर्मूला बोलो सर। लिखो कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला, लिखो सर। एलेक्सा का रोजा लग गया हमारे। हाँ, बहुत सारे पेरेंट्स भाग के बोर हो जाएंगे, अभी अपने बच्चों को पढ़ाने का काम है। कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला लिखो ना सर। कॉस ए कॉस बी, और क्या बच्चों लोग बोलो जोर से, कॉस ए कॉस बी, कॉस ए कॉस बी सर, सर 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 सर, कॉस ए कॉस बी, और कॉस ए कॉस बी और माइनस साइन ए साइन बी। तो बच्चों को सट्टा समझाना पड़ेगा कि कॉस के फॉर्मूला में कभी माइनस आता, साइन के फॉर्मूला में अनलाइक टर्म्स आते हैं, कॉस के फॉर्मूला में लाइक टर्म्स आते हैं। तो लाइक और अनलाइक पे बच्चों को दिमाग में डालना पड़ेगा बार बार, तो फॉर्मूला याद आएंगे। फॉर्मूला याद नहीं आएंगे तो सट्टा कहां से मारेगा। तो डाइवर्जिंग और कन्वर्जिंग तरीका है पढ़ाने का, अकोमोडेटिंग और एसिमिलेटिंग तरीका है पढ़ाने का। zintexideas.com वो भूल गया मैं, ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, इसको डेवलप कर रहा हूं हमारा आंसर सर, बहुत दिन से डेवलप कर रहा है भाई। कब चालू हो जाएगा भाई आंसर सर? zintexideas.com सर लिखो ना, ये मेरा वर्ड है, कोई कॉपी नहीं मार सकता इसको। zintex, ये मेरा ड्राइवर बोलता था, वहां से आइडिया है मेरे को। zintex, उसका स्टार्ट में zyntax है, आइडियाज के अंदर भी लास्ट में जेड है, .com। ये ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है अनीस क्लासेस का। आइडियाज में स्टार्टिंग में जेड और लास्ट में भी जेड। एसिमिलेटिंग, देखो बहुत सारे वर्ड्स होते हैं बच्चों लोग, जैसे आप मलयालम लिखो सर, मलयालम सर इसमें नहीं लिख सकते, मलयालम इसमें आपको इसमें लिखना पड़ेगा। बच्चों लोग मलयालम लिखो, मलयालम एम ए, मैं केरला से हूँ, एनडा एन मार तीन सापड़ कुट तीन साढ़े माड़े तीन। हाँ पैलिंड्रोम, कौन बोला कौन बोला कौन बोला पैलिंड्रोम? वेरी गुड, कौन है भाई? पैलिंड्रोम लिखो ना, पैलिंड्रोम। ओके ओके सर, चैट बॉक्स में आ गया। कौन बोला? अच्छा लगा यार, कौन था वो पैलिंड्रोम वाला? आवाज नहीं आ रहा, ठीक है बाद में देखेंगे इसको। नेक्स्ट तो ये बहुत इंपॉर्टेंट, एसिमिलेटिंग, प्लानिंग करना, मॉडल्स क्रिएट करना। मैटलैब, निकिता रणदीप है, अभी हमारी नई स्टाफ मैंने लाया, उसको आएगी पढ़ाने के लिए, मेरी स्टूडेंट थी वो मैटलैब पे काम कर रही है। तो मैंने उसको बोला मैटलैब से मेरे टीचर्स को भी ट्रेन करो और मेरे बच्चों को भी पढ़ाओ। MATLAB टाइप करो सर, MATLAB मैटलैब। नए नए चीज अनिस क्लास में लाएंगे, और आपको भी अगर कोई सजेशन है तो प्लीज दो कि भाई सर आप ऐसा करो, फायदा होगा। छोटी सी बात है, मेरा एक स्टूडेंट रोबोटिक्स सीखा था, उसने बोला कैनवा में अगर आप टेम्पलेट बनाएंगे ना तो डायरेक्टली जूम पे क्लिक करता, वो लॉगिन आईडी पासवर्ड करना टाइप करने की जरूरत नहीं। मुझे नहीं मालूम था, मेरे नया नॉलेज है। तो ये ऐसे हम जब बात करेंगे लोगों से तो नया नॉलेज मिलेगा, इसलिए अपने आप को पालता गड़ा मत बनाओ, ओपन सोर्स रखो। क्या बोला सर? मैटलैब टाइप किया आपने। डेफिनेशन, डिफाइनिंग प्रॉब्लम्स, हमारे प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करो कि हमारा वीकनेस किधर है। जब हम टेस्ट देते हैं ना, तुम्हारे लिए मैं ये बोला, जो मंडे टू फ्राइडे टेस्ट नहीं दे पाया, बिजी शेड्यूल रहता, आपको टाइम नहीं मिलता, बहुत बिजी रहते हैं घर पे, बहुत काम है, तो सैटरडे संडे हमने छुट्टी इसलिए दिया कि जो आप टेस्ट नहीं दे पाए वो टेस्ट दो। हमारे टेस्ट बहुत अच्छे हैं, पहले जैसे नहीं, अभी टेस्ट बहुत अच्छे अच्छे आ रहे हैं। तो टेस्ट देने की कोशिश करो और फिर उसको एनालाइज करो कि मैं कहां रॉन्ग जा रहा हूं। अगर मैं रॉन्ग जा रहा हूं तो फिर इसको मेरे को करेक्शन करना है। करेक्शन के तीन मोड है, जो मेरा रॉन्ग हो गया वो चेक करूंगा, जो 60 क्वेश्चन मैंने अटेम्प्ट नहीं किया उसको करूंगा, और अगर मेरा ऑप्शन रॉन्ग हो गया तो बाकी तीन ऑप्शन मैंने क्यों नहीं क्लिक किया। ये भी एक पढ़ाना है, इसको मुहासभा बोलते हैं, जायजा उर्दू वर्ड है। और एक उर्दू वर्ड लिखो, कारगुजारी, इफेक्टिवनेस। और अपना अपना थ्योरी डेवलप करो। हाँ, ऐसा नहीं कि अपने एक टीचर ने बोला
कि भाई मेरा ही नोट्स पढ़ो, बाकी कुछ पढ़ने का नहीं। भाई ये फ्लॉप आईडिया, मैं टीचर का नाम नहीं बोलना चाहता। जब से मेरे को मालूम पड़ा मेरे को बहुत गुस्सा आ रहा हूँ टीचर को। देखो मैं एज एन एनी स्कूटी मैं कभी सेटिस्फाइड नहीं। मेरे चार लोग पढ़ाते कैलकुलस, तो सिर्फ सर सबसे अच्छा पढ़ाते हैं। उसके बावजूद भी मैंने क्या करा, सब टीचर को अलग अलग है, सब फ्रूट्स का टेस्ट अलग अलग है। जो उदय सर पढ़ेंगे उसका लॉजिक अलग है, उसको पढ़ाने का तरीका अलग है। जो शाहरुख सर उसको ग्राफ से लाएंगे वो अलग तरीका है। बेसिक को समझाने का तरीका तांबोली सर और अफरोज सर के पास है। मेरे पास सट्टे का आइडिया है और वो एकदम ईमानदारी से पढ़ा रहा है, तो सर के पास आइडिया है। एक ही क्लास में पांच टीचर पांच टॉपिक को अलग अलग हिसाब से पढ़ा रहे हैं। और हम ये बोलेंगे छेवा भी आया ना तो उसको भी हम रिक्रूट करेंगे। हम कभी नहीं बोलेंगे हम लोग बहुत भारी है। अगर कोई टीचर तुमको ऐसे बोलेगा ना कि मैं बहुत भारी और मैंने जो पढ़ा उसके अलावा मत पढ़ो, गलत है वो, याद रखो बात। ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ, बहुत गुस्सा आ रहा है बात। मैं जब ट्रस्ट करता हूँ किसी टीचर को पूरा पूरा ट्रस्ट करता हूँ, पर ये जाके बोलना कि नहीं आप उतना ही पढ़ो जो मैंने आपको नोट दिया, बाकी लोग को लेक्चर अटेंड मत करो, अरे बिल्कुल बेवकूफी है। अभी इंग्लिश पढ़ा रही लक्ष्मी मैम, फैंटास्टिक पढ़ाती है। अभी दूसरे टीचर को मैं आना, उसका अप्रोच अलग होगा। हमको चीजें को पढ़ना है, ओपन माइंडेड रहो, किसी का लेबल नहीं लगाना है हमको। इसलिए मैंने कभी अनिश क्लास का नोट बोला ही नहीं। अभी पीडीएफ में जो हमें टेलीग्राम चैनल में दे रहा हूँ वो चीजें दे रहा हूँ जो हम यहाँ वहां से जमा किए, हमने जो अलग अलग तरीके से सॉल्व किया और अच्छा लगे हमने नोट से बनाया। ये बिल्कुल गलत बात है, किसी का सुनना नहीं है बात को। सो नेक्स्ट हाँ, जो पहले बात किया वो एरिस्टोटल ने, उसी को मैं बात कर रहा हूं। ऑपोजिट बोलो बच्चों, मेरे साथ बोलो, आई सी एंड आई फॉरगेट, आई हियर एंड आई रिमेम्बर, आई डू एंड आई अंडरस्टैंड। तो ये देखो, ये मेरे क्लासरूम में भी था, मेरे क्लास में मैंने पोस्टर लगाया, रीडिंग करने से तुमको 10% समझ में आता, तुमने बात को सुना, मेरी बात को सुना तो तुमको 20% समझ में आता, तुमने मेरे को देखा मैं बात कर रहा हूँ इसलिए मैं कैमरा पे आया हूँ तो तुमको 30% समझ में आता। वॉचिंग अ मूवी वॉइस, मैं बोल रहा हूँ ऑन प्लेटफॉर्म देर आर लॉट ऑफ मैथमेटिक्स मूवीज विच यू हैव टू वॉच। अभी आपके पास टाइम है, घर में बैठ के जब पिक्चर भी देखेंगे ना तो मैथमेटिकल मूवीज देखो। अनिश कुट्टी बोल रहा है, अनिश कुट्टी ऑन प्लेटफॉर्म टेलिंग यू वॉच मूवीज बट ऑन मैथमेटिक्स, देर आर प्लेंटी ऑफ मूवीज ऑन मैथमेटिक्स, गूगल करो मिलेगा, नहीं मिलेगा तो मैं दूंगा लिस्ट तुम्हारे को। किसी को मालूम है तो चैट बॉक्स में लिखो। सरजिल आर यू देयर, सरजिल सर है क्या सर? ये सर, ये तो एनीवे सरजिल सर विल टेल यू मोर अबाउट मैथमेटिक्स मूवीज एंड इफ यू वांट यू कैन टेक अ लिस्ट। और आप लोगों को मिला ना, मेरे को भी देखना है। आपको पता नहीं मैंने क्लास में वो प्रोबेबिलिटी सिखाया था और वो सट्टे का तरीका सिखाया था तुमको, जो मैं अभी वापस रिपीट करूंगा शॉर्ट में समझ के लो। अगर हमारे पास चार ऑप्शन के समझौते ए बी सी डी और हमको ये पता है कि ऑप्शन ए भी नहीं हो सकता, बी भी नहीं हो सकता, सी भी नहीं हो सकता, तो कौन सा ऑप्शन राइट है? डी, ये हमको पक्का मार्क्स मिल गया। लेकिन कभी कभी हम एग्जाम देने के टाइम है ना, हमको ये पता चलता है कि ए और बी रॉन्ग है, आंसर सी और डी में से, पर मैं श्योर नहीं है सी और डी में से। तो सी और डी का जो श्योर नहीं है उसका सक्सेस स्टोरी क्या होगा? ये हो गया ना अमिताभ बच्चन के शोले के पिक्चर कैसा नहीं, टॉम कॉइन को टॉस किया, 50-50 चांस हो गया, हेड भी हो सकता टेल भी हो सकता। अगर मैंने सी को टिक किया तो मेरा राइट भी हो सकता मेरा रॉन्ग भी हो सकता। उस वक्त सट्टा कैसा मारना उसका टैट हम सिखाते आपको। तो आपका अगर रॉन्ग भी हो गया तो आपका 0.5% मार्क्स ही जाएगा, बराबर ना सर? और अगर तीन में से एक ऑप्शन अगर आप एलिमिनेट करते तो 1/3 चांस है, तो 0.33% आप राइट है। तो ये भी कैसा सट्टा मारना है हम लोग आपको सिखाते हैं। तो मूवी देखो, एग्जीबिशन में जाओ, वेबिनार देखो, वेबिनार सर वेबिनार टाइप करो, पॉडकास्ट है मैथमेटिक्स में, मैंने कल देखा, पॉडकास्ट टाइप करो, ये सब बच्चों को पता ही नहीं क्या होता है। और घर में बैठ के प्रैक्टिस करो, डेमोन्स्ट्रेट करो, घर में मार्कर पेन और ये रखो, मार्कर पेन और बोर्ड, व्हाइट बोर्ड, और वहां पे लिखते रहो, सम्स करो अपने रूम में, डिस्कशन में पार्टिसिपेट करो अपने दोस्तों के साथ, अपने टीचर्स के साथ। सर एक लड़की थी स्वाति खोसरे, नाम बोल रहा हूँ, यूएस में अभी सेटल्ड है, मेरे फेसबुक में, मेरे को सब भैया बुलाते थे, और मराठी मीडियम से मराठी मीडियम से थी, तभी ग्रुप डी के क्वेश्चन आते थे, नवनीत के गाइड के अलावा कोई और बुक नहीं होता था। मैं बोर्ड पे सम करता था, बोर्ड पे सम करने के बाद मेरा बहुत लंबा मेथड होता था और मैं उसके पास देखता था,
तो मुझे पेन के इशारे से बुलाते थे और मेरे को बोलते थे भैया, और बिल्कुल अकड़ नहीं आया, इंग्लिश में बच्चा बहुत अकड़ेगा, सर मेरे को आपसे भारी आया। वो मुझे बुलाते थे भैया मैं असक केले तर चालेल का, उसके बुक में जब देखता था ना तो मैं समझ में आ गया मैंने बोर्ड पे गड़बड़ किया, मेरा आंसर राइट रहता था लेकिन वो चार स्टेप में सम करती थी। तो बच्चों के पास से हम सीख सकते हैं, तो हमको बच्चों के साथ डिस्कशन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि बच्चे उस चीज को बार बार पढ़ते हैं और वो हमारे से जल्दी कैच करते हैं, तो उसको सिखाने का टैक्ट है। जैसे कल मेरे को एक पेरेंट्स बोल रही थी कि 19 का टेबल सिखाना था, उसको काफी टाइम लगा, हम पेरेंट्स को सिखाया, अब 19 का टेबल याद करके सिर्फ 1, 3, 5, 7, 9 11 से लेकर 19 लिखो और नंबर्स को, और उल्टा लिखो नेचुरल नंबर्स को, 19 का टेबल याद होता वैदिक मैथमेटिक्स। तो छोटे छोटे सट्टे रहते हैं यूट्यूब पे, DIY एक्टिविटीज रहता है, लिखो सर DIY मैथ्स, डू इट योरसेल्फ मैथ्स, उसमें सीख सकते हैं आप। सीखना जरूरी है, देखना जरूरी है, और डूइंग अ ड्रामेटिक प्रेजेंटेशन, उसको सिमुलेशन बोलते हैं, याद होगा बहुत अच्छा वर्ड है, सिमिलिट्यूड्स एक अलग वर्ड है, ये सिमुलेशन एक अलग वर्ड है सर, सिमुलेटिंग है ना। बच्चे देखो टिकटॉक पे फिल्म स्टार ने कोई गाना बनाया तो बच्चे क्या करते हैं टिकटॉक को पे उसको इमिटेट करते हैं, और ऐसे आपको टिकटॉक में लोग मिलेंगे जो लाखों और मिलियन फॉलोअर्स रहते हैं, एक आम लड़की रहती उसके मिलियन फॉलोअर मिलेंगे आपको, क्यों, उसने क्या किया वो हीरो और हीरोइन को देख के इमिटेट किया और सिमुलेट करके उसको वीडियो बनाया। आपको पता है सबसे ट्रेंडिंग वीडियोस एडुटॉक है टिकटॉक पे, और हमारे वीडियोस है टिकटॉक पे, अंकिता डाक्टे टिकटॉक पे वीडियोस डालती है, उसकी वीडियोस ज्यादा डालती है, हमारी वीडियोस कम डालती है, लेकिन अभी मैंने बोला है तो डालेगी। एक एक मिनट का वीडियो होता है और बच्चों का अटेंशन स्पैन भी होता है, बच्चे देखिए तो जल्दी समझ में आता है। तो टिकटॉक पे भी अनिश क्लासेस है, एडुटॉक बोलते हैं टिकटॉक पे, जरा नेगेटिव लेवल लग गया इससे एडुटॉक बोलता हूँ, सबसे ज्यादा वो रीच है उसका, इंस्टाग्राम से भी ज्यादा रीच है, IGTV। नेक्स्ट, ये कौन है याद रखो, ये कौन बहुत इंपॉर्टेंट है, सब क्लास में लगाओ। लर्निंग स्टाइल्स, जैसा मैंने बताया डेस्मोस, सर टाइप करो डेस्मोस, शाहरुख सर उस पर बात करें डेस्मोस में, ये एक ऐप है आप देख लो इसको कैसा पढ़ने का, इसको उसका स्टाइल और इसका स्किल हम सिखाने वाले हैं, कब है सर, वेनेसडे के दिन, तो प्लीज जिन लोगों को सुनना है समझना है तो आ जाए शाहरुख सर के लेक्चर में। तो वो ग्राफ आपको लॉग को प्लॉट करके दिखाता है, e-rest-to-x को प्लॉट करके दिखाता है, इलस्ट्रेशंस बताता है, विजुअली समझाता है। दो चीज मार्केट में और आई है जिसको आप पता नहीं आप लोगों के पास है क्या, सर लिखो AR और VR, ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी, कितने लोगों को पता ये बात, हम लोग भी पढ़ाने वाले इसको, ऑगमेंटेड रियलिटी एंड वर्चुअल रियलिटी। हाँ, वॉकिंग मीटिंग्स मतलब क्या हो गया, रोल प्लेस, नोट प्लेस, नोट टेकिंग में क्या होता है, हमने जो नोट लिखा अपने अपने पीयर लर्निंग, अपने दूसरा जो लड़का अपने से कॉम्पिटेट करता उसका शेयर करो, उसके आइडियाज तुम शेयर करो, वो हो गया काइनेस्थेटिक में। फिर बच्चों से बात करो, अपने दोस्तों से बात करो, उन बच्चों से बात करो पीयर लर्निंग में हमारे क्लास में जिन्होंने ऑलरेडी NDA पास किया लेकिन किसी वजह से SSB क्लियर नहीं हुआ। हमारे पास ऐसे टीचर्स है पढ़ाने के लिए, सौरभ पवार 5 बार SSB दे चुका है तो किसी वजह से क्लियर नहीं हो पाया, तो उनके पास नॉलेज बहुत होता है। ओमकर जाधव NDA क्लियर हुआ, सेलेक्ट भी हुआ लेकिन उसको चश्मा ज्यादा था करके फिजिकल फिट नहीं था, वो हमारा टीचर है अनिश क्लास में, उससे पूछो तो उसको आइडियाज जो है बहुत अच्छा था कि उसने प्रूफ करके दिया कि मैंने NDA पास किया। 1-to-1 टीचर से बात करो, इसलिए हमने बोला ना 1-to-1 लेक्चर्स दे रहे हैं। आशा मैम 30 ईयर्स का एक्सपीरियंस है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, कोई भी बच्चा कोई भी टॉपिक पे 1-to-1 पूछेगा हम उसको देंगे, इतना ही कि उसका फीस भरा होना चाहिए। अभी फ्री में हम सर्विस नहीं कर सकते, लॉकडाउन था ठीक है, टीचर्स का भी सैलरी इंपॉर्टेंट है, लेकिन 1-to-1 टीचर देंगे उसको पढ़ाने के लिए, हैंड होल्डिंग करेंगे। वो बोलेगा नहीं मेरे को सर्ट्स नहीं आता, सर सर्ट लिखो SURDS, ये 9th में है तो वहां से उसको पढ़ाएंगे, और किसी टीचर ने नहीं बोला तो मैं उसको देखता हूँ। फिर ग्रुप डिस्कशन करो, ओरल प्रेजेंटेशन करो, बच्चे खुद अपना PPTs बनाओ, वीडियोज बनाओ, पावर पॉइंट बनाओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल्स बनाओ, कोरा पे जो कोरा पे लिखो सर कोरा, कोरा पे आपको मैथ्स के बहुत अच्छे अच्छे आर्टिकल्स मिलेंगे, बहुत सही आर्टिकल्स मिलेंगे। पर एक बात याद रखो, ऐसी चीजें नहीं पढ़ना जो हमारे सिलेबस में नहीं है, वो बहुत याद रखो। अगर हमारा बहुत कॉन्क्रीट है NTA के सिलेबस में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसा मैं बताया बच्चों को ई का वैल्यू क्या होता है 2.7 समथिंग, एक बात बता रहा हूँ 2.7 समथिंग,
ई के बारे में बहुत नॉलेज है, वो मतलब एसेंट्रिसिटी का ई वो अलग होता है, ये ई और वो ई में कंफ्यूजन मत करो। पाए पाए का वैल्यू 3.14 है, वो एक रैशनल नंबर है, ठीक है 22/7। उसके आगे टेक में मत जाओ, वो इन्फिनिटी रेस्ट इन्फिनिटी क्यों होता है, वो सब फालतूगिरी है। इसलिए डायरेक्टली बच्चों को मैं बताता हूं 0.0 है, अनिस अपन 0 इन्फिनिटी है, और आई जो है रूट ऑफ माइनस 1 है। हाँ, लेकिन ये तीनों को मिला के ई रेस्ट टू आई पाई का वैल्यू -1 है, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। और मेंटरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों का, हम जो टीचर पे हमको भरोसा है वो टीचर से अटैच हो जाओ। जैसे तुमको शाहरुख सर का समझता तो शाहरुख सर के कनेक्ट हो जाओ, तुमको उदय सर से समझता तो उदय सर से कनेक्ट हो जाओ, तुमको तौसीफ सर ज्यादा बात नहीं करता हो, अच्छा पढ़ाता सबसे ज्यादा लोग उसके लेक्चर में रहता, लेकिन उसको डाउट्स पूछो, अफरोज सर को, तंबली सर को, अलग अलग टीचर को डाउट्स पूछो, मेरे को पूछो, मेरे को डाउट पूछे तो मैं खुद करूंगा या किसी करा के तुमको मैं डाउट ग्रुप में भेजूंगा, लेकिन पूछो, पूछना बहुत जरूरी है। जब तक तुम जब बच्चा जब तक रोता रहेगा माँ भी दूध नहीं पिलाती, याद रखो पूछना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट, हाँ लर्निंग स्टाइल्स बताया इसमें, विजुअल लर्निंग क्या होता है, यू प्रेफर यूजिंग पिक्चर्स इमेजेस एंड स्पेशल अंडरस्टैंडिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको गूगल करो बच्चे सब, सर ये स्पेशल अंडरस्टैंडिंग, इसके ऊपर अलग से बात करना पड़ेगा। म्यूजिकल म्यूजिकल ऑडिटरी स्किल, ये है ना सट्टा अमर अकबर अंतरी हम जो यूज करते हैं ना, तो आप साउंड से भी सीख सकते हैं, ये पॉडकास्ट में बहुत इंटरेस्टिंग है, हमारे शाहरुख सर का आवाज है, बेवकूफ हो अहमक हो बात समझा नहीं तो क्लास इंटरेस्टिंग होता, तो बच्चों का टाइम को एंगेज कैसे कराना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्बल अच्छे वर्ड्स को यूज करो, स्पीच हम क्या सबसे बात करते हैं सर, ये वर्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइप करो बोला काइनेस्थेटिक्स, काइनेस्थेटिक देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों लगे। मैं आपको एक साइट शेयर करूंगा, मेरे को पूछो जिसमें पजल्स आते हैं, शाहरुख सर को पूछा तो बताएंगे, मेरा दोस्त है वो धीरज, बहुत फैंटास्टिक समझाता है छोटे बच्चों के लिए पजल्स कैसे सॉल्व कराना, लॉजिक कैसे डेवलप करना उसका। और सोशलाइज करो बच्चों, बच्चों से पूछो, अपने दोस्तों से पूछो, हाँ, और कभी कभी आपको अकेले में बैठ के पढ़ना पड़ता है। सॉलिटरी सॉलिटरी रीपर एक पोएम है, पता है क्या, विलियम शेक्सपियर का पोएम है सॉलिटरी रीपर। सॉलिटरी मतलब द लोन, अकेला, अकेला आया तो अकेले जाना भी पड़ेगा ना, तो कभी कभी अकेला बैठ के पढ़ना चाहिए सेल्फ स्टडी। पर लर्निंग स्टाइल को एक मत रखो, उसको डाइवर्स करो, इंडिया में डाइवर्सिटी है और डाइवर्सिटी यूनिटी इन डाइवर्सिटी बोलते हैं, हम एक ही पैटर्न को पकड़ते ना हमको ज्यादा टाइम लगता, हम अलग अलग पैटर्न को चेक करो फिर जिससे हम कंफर्टेबल है उसको करो, लेकिन बाकी के चीजें को भी हमको समझना है। तरनम शेख आपने हाथ ऊपर किया, प्लीज आप क्वेश्चन को चैट बॉक्स में लिखो, मेरे प्रेजेंटेशन के बाद मैं आपको बताऊंगा। तो सेलिब्रेटिंग ईद विद अनीस कुट्टी, कंटिन्यू विद द लेक्चर सर, नेक्स्ट स्पेशल अंडरस्टैंडिंग हो गया। हाँ ये फन विद मैग्नेट्स, तो उन्होंने मैग्नेटिक का एक्सपेरिमेंटेशन किया, एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन था, मैग्नेट क्लास में लाया, अरे मैंने बचपन में गांधी जी बनाए थे, गांधी जी हमने कार्डबोर्ड लाया था, कार्डबोर्ड और कार्डबोर्ड के ऊपर ऐसा गांधी जी के दो चश्मे बनाया था, गांधी जी का नाक बनाया था और गांधी जी का मुंह बनाया था और नीचे से मैग्नेट था, मैग्नेटिक इफेक्ट समझा रहे थे, तो लाइट बंद किया स्विच ऑफ किया तो फिर वो जितने आयन फाइलिंग्स थे गायब, स्विच ऑन किया तो आयन फाइलिंग्स ने गांधी जी बनाया, तो गांधी जी बनता था गांधी जी गायब होता था। आजकल एक्सपेरिमेंटेशन हो नहीं रहे, हमारे यहाँ होगा, ऑनलाइन भी एक्सपेरिमेंटेशन कर सकते हैं वर्चुअल, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। टैबुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड लिखो, हम कोई भी चीज बनाते हैं उसको टैबुलेट करो, टेबल फॉर्मेट में लिखो तो कंसेप्चुअलाइजेशन इजी बढ़ जाता, सिस्टमैटिक होना बहुत जरूरी है, नोट्स बनाएंगे ना अच्छे से लिखना बहुत जरूरी है। सर नेक्स्ट, हाँ ये बुक है बच्चों, कोई स्टोरी एक्सपीरियंशियल लर्निंग स्टोरी बाय सीबीएसई का बुक है, उसमें से कोई बहुत भारी चीज नहीं, तुम लोग भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसको पढ़ाने को आना चाहिए। हमारे पास साइकोलॉजी भी है तो साइकोलॉजी से पूछो, इज सी ऑनलाइन, कैरेक्टर्स है जिमी, इज यू आर यू ऑनलाइन, देखो नाम क्या रहेगा, पढ़कर कुमार और करकर कुमारी, तो पढ़कर पढ़ना है और करकर पढ़ना है। नेक्स्ट,
तो आज का कंक्लूजन है हमारा, पढ़ने का तरीका, दैट वाज अ टॉपिक ऑफ डिस्कशन, हाउ टू स्टडी ड्यूरिंग कोविड 19 इन लॉकडाउन, हाउ डू यू स्टडी. तो हाउ डू यू स्टडी, द मेजर शिफ्ट इज व्हेन यू आर नॉट इन लॉकडाउन, द टीचिंग वाज टीचर सेंट्रिक. टीचर पढ़ाते थे एक टीचर 50 बच्चे, अभी ऐसा नहीं है, अभी 50 टीचर एक बच्चा, एक बच्चे को 50 टीचर चाहिए. अरे पहले पिक्चर पे होता ना, अगर हीरो हीरोइन एक ही गाने में पूरा एक ही कपड़ा पहनेगी, अभी वो एक 3 मिनट के गाने में 50 कपड़ा चेंज करती है. तो अभी ट्रेंड चेंज हुआ है लोगों का, यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस. टीचर सेंट्रिक नहीं है अभी, अपना स्टूडेंट सेंट्रिक लर्निंग है. स्टेबल डिजाइन नहीं है अभी, फ्लेक्सिबल प्रोसेस है. पहले बोर्ड सामने था, मैं बोल रहा हूँ बोर्ड पूरे क्लास में होना चाहिए, मल्टीपल बोर्ड हो गया, पढ़ने का तरीका चेंज हुआ. अभी पीपीटी पे पढ़ाना पड़ेगा, टीचर डायरेक्ट कर दी थी, टीचर के डिसीजन पे बच्चा पढ़ना था. अभी लर्निंग में ऑटोनॉमी है, इंडियन गवर्नमेंट को लाना पड़ेगा, फॉरेन यूनिवर्सिटीज भी इंडिया में आएगी, क्योंकि इंडिया के बच्चे फॉरेन यूनिवर्सिटी में नहीं जाएंगे. हमारे पास जो है ना, हमारे प्राइम मिनिस्टर बोलते 130 करोड़ लोग ये बाहर जाके भी पढ़ते थे, अभी बाहर के लोग इंडिया में आके पढ़ेंगे, ऑनलाइन पढ़ना पड़ेगा उनको, बाहर जाने का कंसेप्ट ही नहीं है अब्रॉड एजुकेशन. तो लर्निंग ऑटोनॉमी बहुत इंपॉर्टेंट है. अभी हम किसी को बोल नहीं सकते कि आप ये पढ़ो, आप कुछ भी पढ़ सकते हैं. मैं बताया ना आपको, मैं एक चीज इंट्रोड्यूस करने वाला हूँ जिसमें एक्सचेंज प्रोग्राम होगा, बातें बात करूंगा, 2 साल इंडिया में पढ़ने का, थर्ड ईयर बाहर जाने का. टीचर गाइडेंस एंड मॉनिटरिंग, अभी टीचर नहीं बोलेंगे उसको, हम फैसिलिटेटर बोलेंगे. लिखो सर, फैसिलिटेटर. जो मैं करता हूं, आज 2 घंटा मैंने पढ़ा, मैंने पेन चलाया नहीं, मैंने बच्चों से सब करने को लगाया, तो इसको बोलते फैसिलिटेटर. बच्चों से काम करा के लेना, बच्चों को पढ़ाना, बच्चे ही बच्चों को पढ़ाएंगे, प्योर लर्निंग. हम सिर्फ उनको सपोर्ट करेंगे, हम एंकरेज करेंगे लर्निंग के लिए, मॉनिटरिंग करेंगे, मेंटरिंग करेंगे. मेंटरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, कल उसके ऊपर बात होगी. देखो पैसिव रिसेप्शन इन लर्निंग, बच्चों लोग याद रखो, रिसेप्शन अभी बहुत बड़ा वर्ड नहीं है, अभी जो बहुत बड़ा वर्ड है ना, परसेप्शन है. परसेप्शन, प्लीज राइट इट डाउन. बहुत लोगों को बाउंसर जाएगा जो मैं बात कर रहा हूं, लेकिन अगर आप उसको लिखेंगे, आप गूगल करेंगे तो आपको समझ में आएगा. ये की वर्ड है परसेप्शन. राइट नाउ रिसेप्शन से ज्यादा परसेप्शन इंपॉर्टेंट है. और पैसिव नहीं बनना है, डोमिनेंट बनना है, डोमिनेंट एक्टिव. मर जाएगा पानी, बहता पानी पाक रहता है, वजू बना सकते हैं. पानी को आपने रुका दिया तो 2 दिन में मच्छर आएंगे, उसमें सड़ जाएगा, डेंगू हो जाएगा. डेंगू और मलेरिया में इंडिया ज्यादा लोग मर रहे कोविड-19 से ज्यादा, याद रखो. स्टैटिस्टिक्स कोई दिखाता नहीं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात, यू हैव टू बी डायनामिक नॉट पैसिव. स्टैटिक नहीं होना चाहिए. और उनके लर्निंग प्रोसेस में हम लोग भी इन्वॉल्व होना चाहिए, पेरेंट्स से भी, क्योंकि घर में बैठे हैं, हमने हमारे बच्चे आपके पास दिए, आपको भी उनके लर्निंग प्रोसेस में आना पड़ेगा. कल मैंने मेरे छोटे बच्चे को है ना, मैंने मेरे वाइफ से पढ़ाया, वो एक उनको मैंने एक सट्टा बताया. आप अगर आपने क्लॉक ड्रॉप किया ना, सर क्लॉक ड्रॉप करो, सर क्लॉक ड्रॉप करो, एक सट्टा बता था. बबूश को पढ़ा रहा था मैं नया सट्टा, सुनो कितना सिंपल है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है. 1 to 12 लिखो उसको. ये सब टेक्नोलॉजी सीखना पड़ेगा, ये चीजें आती नहीं अपने को, सीखना पड़ेगा. ठीक है सर, इतना टाइम नहीं, आप इधर ऊपर 1 लिखो, नीचे 12 लिखो, नीचे 12 लिखो. ये 1 और 12 का एडिशन क्या होता, ये 1 और 12 का एडिशन क्या होता है? हाँ, अभी आप इधर 2 लिखो सर, 2. हाँ, और आप यहाँ पे 11 आएगा, नहीं यहाँ 12 आएगा ना सर, उल्टा हो गया मेरा. तब तक अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है ना, तो आप टाइप करो चैट बॉक्स में, मैं उसका आंसर दूंगा. ऑलमोस्ट मेरा खत्म होने आया है.
एक और स्लाइड बाकी है। हाँ अभी क्लासरूम फोर वॉल्स में नहीं रहा बच्चों लोग, क्लासरूम गार्डन में होना चाहिए, क्लासरूम टेरेस पे होना चाहिए, क्लासरूम कहीं पे भी हो सकता। तो वाइडर सोशल कॉन्टेक्स्ट है, अगर हमारे पास बच्चे 100 बच्चे पढ़ने आते हैं, हर बच्चा अलग अलग एरिया से आता है तो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और नॉलेज अभी फिक्स नहीं हुआ, फ्लेक्सिबल है और इवॉल्व हो रहा है और बढ़ रहा है बच्चों का नॉलेज। अगर आप बच्चों को कुछ पूछने जाओ, बच्चों को अपने से ज्यादा आता है और बच्चे पूछते भी है। इधर ऊपर 12 बजते ना सर, इधर 12 बजते बाकी लोग बच्चे लोग परेशान करते हैं ना, लिखने लगते हैं। छोड़ दो, बाद में बता दूंगा सर, बाद में बताएंगे। डिसिप्लिन ही फोकस था, एक लोगों के दिमाग में सेट मेंटेलिटी था, पहले चैप्टर से पढ़ाओ, एक्सरसाइज सॉल्व करो, खत्म हो गया। वो जमाना भी खत्म हो गया। अभी आपका जो है ना वो मल्टी डिसिप्लिनरी है, मल्टीपल इंटेलिजेंस है, फोकस एजुकेशन का चेंज हो गया। चलो हो गया, छोड़ दो सर, बाद में करें, छोड़ दो सर, बाद में बताता हूँ। मैंने क्लियर कट बता दिया, और क्लॉक लिखो आप, ऊपर 12 लिखो और नीचे 1 लिखो, 12 और 1 जमा के तो 13 होता है। हाँ वैसे 11 और 2 भी 13 होता है, 12 और 1 13 हो गया ना, 11 2 13 होता है, 10 3 13 होता है, 9 4 13 होता है, सिमेट्री में। लीनियर एक्सपोजर अलग होता है और मल्टीपल और डाइवर्जेंट एक्सपोजर अलग होता है। मैंने अभी आपको बात किया, कल सोनाली मैम उसके ऊपर बात करेगी, मैंने दिया उनको लिख के, उसको बोलते हैं स्कैटर्ड वे ऑफ टीचिंग, स्कैटरिंग। स्कैटरिंग एक टॉपिक है, कल हनीकॉम स्ट्रक्चर में आएगा। और ये तो बहुत अच्छा वर्ड है, अगर टाइप करो तो अच्छा है, अप्राइजल, अपने आप को अप्रिशिएट करो, एडजस्ट करो, अपने आप को बढ़ाओ। कल वो आएगा, कल सोनाली मैम के लेक्चर में एसेंट, द एसेंट, बच्चों को आगे बढ़ाना है, बच्चों को एक ही लेवल पे नहीं लगना। अगर हमको ऐसा लगा कि बच्चा बहुत होशियार है, उसको और नॉलेज देना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करके, द एसेंट, ASCENT, पर्सनलाइज कोचिंग, हैंड होल्डिंग बोलो ना उसको आगे, और मल्टीफेरियस। एक बच्चे के अंदर बहुत सारे नॉलेज होना चाहिए और वो कंटिन्यूस होना चाहिए, मल्टीफेरियस लिखो सर। नेक्स्ट सर, मल्टीफेरियस, MULTIFARIOUS। नेक्स्ट, हाँ ये सब देखो बच्चे लोग, इसके ऊपर बात होने वाली है कल। एक्सपीरियंशियल लर्निंग इज फॉर कंस्ट्रक्टिविज्म, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। टीचर को मैंने अभी बताया फैसिलिटेटर है, स्कैफोल्डिंग में बताया ना, स्कैफोल्डिंग में लोग यूज करते हैं ऊपर ऊपर चढ़ने के लिए, मकाम इब्राहिम में भी स्कैफोल्डिंग था, वो बाद में बताऊंगा। लेकिन स्कैफोल्डिंग में क्या है कि हमको कोई चीज को बनाना है ना, तो ऊपर ऊपर उसको लोग उसको इंटरलॉक करके उसको ऊपर आदमी को लेके जाते हैं, पेंटिंग करने में, कंस्ट्रक्शन का काम करने के लिए। तो ऐसा बच्चों के अंदर भी स्कैफोल्डिंग लाना है, एक्सेलरेट करना है लर्निंग को। मैंने ये वर्ड यूज किया एक्सेलरेटर, ये स्टार्टअप्स में वर्ड यूज होता है सर, स्टार्टअप्स में ये वर्ड यूज होता है एक्सेलरेटर। आप देखो स्टार्टअप्स में गूगल करके, व्हाट डू यू मीन बाय एक्सेलरेटर। और एक वर्ड यूज होता है स्टार्टअप में जो मेरे को बहुत पसंद है, एंजल इन्वेस्टर। हमको बच्चों के लिए एंजल बनना है, फरिश्ता बनना है। बच्चे बेचारे परेशान रहते हैं, उनके प्रॉब्लम को कोई सुनता नहीं और वो उसको बेसिक्स नहीं आता बेचारा, तो डर जाता। और 90% लोगों को मैथ से डर लगता है, फोबिया है, फोबिया है। अनिश क्लासेस को भेजो, ज्वाइन करो, हम उसका फोबिया खत्म करेंगे इंशाल्लाह। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रिज द गैप। फ्राइडे के दिन हमारी जो साइकोलॉजिस्ट है जिमी, शी इज टू ब्रिज द गैप बिटवीन द स्टूडेंट एंड द टीचर। देखो वी हैव अ बैड कंडक्टर, वी हैव अ सेमी कंडक्टर एंड वी हैव अ सुपर कंडक्टर, उसके बीच में फॉरबिडन एनर्जी गैप रहता। ये फॉरबिडन एनर्जी गैप को एलिमिनेट करेंगे तो वो बच्चा तुम्हारा सेमी कंडक्टर से सुपर कंडक्टर बनेगा। दूसरा, डेमोन्स्ट्रेटिव माइंडसेट होना चाहिए। हम जब भी एक्सप्लेन करते हैं ना तो हाथ पैर हलना चाहिए। मैं वो टीचर को बिल्कुल पसंद नहीं करता जो बैठ के पढ़ाते, पहली फुर्सत में मैं रवाना कर देता हूँ उसको। और बात है बूढ़ी हो गई आप, जैसे हमारी आशा मैम है, उसको हम वन टू वन क्लास दे सकते हैं। लेकिन अगर वो टीचर एक्टिव है तो उसको खड़े रह के पढ़ाना है, एक्सप्रेस करना है, क्लास में घूमना है, बच्चों से बात करवाना है, लर्निंग एनवायरमेंट अलग है। मतलब बच्चों को अच्छा लगेगा ना, दो चार बच्चे ज्यादा हो तो, एक बच्चा तो नहीं पढ़ता। डेमोन्स्ट्रेटिव माइंडसेट होना चाहिए, एंगेज करो बच्चे को, खुद करने लगाओ, उसको टाइम दो। अभी देखो शाहरुख सर वो ड्रॉप कर रहे थे तो टाइम लग रहा था, मेरे में पेशेंस नहीं है, लोग भी बोल रहे हैं, दो घंटे से लेक्चर सुन रहे हैं,
तो मैंने उसको अवॉइड किया, लेकिन अवॉइड नहीं करना किसी बच्चे को। क्लास में रूल बनाओ कि एक बच्चे को अगर एक बार चांस दिया ना बोर्ड पे आने का, दोबारा उस बच्चे को चांस नहीं देना, तो रिटेंशन रेट बढ़ेगा आपका। नहीं नहीं, वो तो 320 बच्चों को लेते हैं इंटरव्यू। पर्सनलाइज लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है। पर्सनलाइज लर्निंग में हम बच्चों को बोलते खुद का सट्टा खुद बनाओ। सर नेक्स्ट नेक्स्ट एक्सपीरियंस इज फ्रॉम द बेसिस ऑफ पार्टिसिपेटरी लर्निंग। पार्टिसिपेटरी लर्निंग देयरफॉर इज टू बी एनविजन्ड। एनविजन बहुत अच्छा वर्ड है, विजन का वर्ब एनविजन। एज अ प्रोसेस वेयर बाय लर्नर्स कंस्ट्रक्ट मीनिंग थ्रू एब्जॉर्प्शन इंटरेक्शन ऑब्जर्वेशन एंड रिफ्लेक्शन। चार चीज है जो सेंस की बात करें ना वैसा, एब्जॉर्प्शन इंटरेक्शन ऑब्जर्वेशन एंड रिफ्लेक्शन। द करिकुलम फ्रेमवर्क ऑल्सो एसर्ट्स दैट स्टूडेंट्स मस्ट बी एबल टू डिसेंट। हाँ याद रखो, बच्चे ने कुछ क्वेश्चन पूछ दिया, टीचर बच्चे पे नाराज हो जाए, मत पूछ मैं नहीं बताऊंगा, तो अपने को शाना समझते क्या? ये गलत है एटीट्यूड। बच्चा कितना भी नेगेटिव हो हमको पॉजिटिव होना है, ऑप्टिमिज्म। हर टीचर के अंदर ऑप्टिमिस्टिक एटीट्यूड लाना बहुत इंपॉर्टेंट है। वो बच्चा है वो डिसेंट करेगा ही, वो आपको गाली देगा ही, आपके सामना भी आपको आपसे अच्छा बात करेगा, आपके पीठ पे आपकी बुराई करेगा कि मुझे नहीं समझता। तो ये डिसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसेंट अगर बच्चा डिसेंट नहीं करता तो समझना नॉर्मल नहीं है वो। आपका बच्चा मस्ती नहीं करता, मारामारी नहीं करता तो नॉर्मल नहीं है। चेक करो उसका वेबसाइट, चेक करो उसको ऑनलाइन, कोई गलत चीजों में मुब्तला है वो। बच्चों ने मारामारी करना चाहिए, मस्ती करना चाहिए, पूछना चाहिए, डिबेट करना चाहिए, डिस्कस करना चाहिए। इतने तीन अमर अकबर एंथनी याद रखो, लिखो अमर अकबर एंथनी, डिसेंट डिबेट एंड डिस्कस, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आइडियाज आएंगे ना, अलग अलग आइडियाज आएंगे, इंडिविजुअल ओपिनियंस बनेगा, बच्चों को लगेगा मेरे को भी कोई भाव दे रहा है, मेरे को भी इंपॉर्टेंस। और वो बच्चे को ऐसा नहीं कि एक ही बच्चे को मॉनिटर बना उसी को पूछते बैठे, नहीं, सारे बच्चों को चांस दे। सिस्टम्स होना चाहिए। प्रैक्टिस इज बाय डेवलपिंग स्किल्स टू थिंक एंड रीजन। थिंकिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉजिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट है। दीज एक्सपीरियंसिस कैन बी एज सिंपल एज विजिटिंग अ फार्म टू ऑब्जर्व एंड अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ फार्मिंग। बराबर है, आप फार्म को ऑब्जर्व करो। सलमान खान लॉकडाउन में पनवेल में फार्मिंग बढ़ा रहा है लोगों को। जर्मिनेशन ऑफ सीड आप समझा सकते हैं, बहुत अच्छा एक उसके ऊपर एक लेसन है, उसको समझना जरूरी है। सिम्युलेटिंग वॉल्केनो इरप्शन, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी ने किसी कभी वॉल्केनिक इरप्शन दिखा ही नहीं, वो दिखा सकते आप उसको, आप कोई यूट्यूब से दिखाओ। नेक्स्ट, आसिफ सर का पीपीटी है, मजा है, बहुत सारा चीज है उसमें। यू कैन सी योर योर सेल्फ एज आई कोट फ्रॉम द एनसीएफ 2005। एनसीएफ टाइप करो क्या होता है मालूम होता है एनसीएफ क्या है? आसिफ सर एनसीएफ, चिल्ड्रन लर्न इन अ वैरायटी ऑफ वेज थ्रू एक्सपीरियंस मेकिंग एंड डूइंग थिंग्स, एक्सपेरिमेंटेशन, रीडिंग, डिस्कशन, आस्किंग, लिसनिंग, थिंकिंग एंड रिफ्लेक्टिंग एंड एक्सपीरियंसिंग वनसेल्फ इन स्पीच मोमेंट और राइटिंग बोथ इंडिविजुअली एंड विद अदर्स। दे रिक्वायर अपॉर्चुनिटी ऑफ ऑल दिस काइंड्स इन द कोर्स ऑफ देयर डेवलपमेंट। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क गूगल करो भाई, ये भी इंपॉर्टेंट है। लर्निंग अकर्स थ्रू इंटरेक्टिव एक्सपीरियंसेस, लर्निंग टास्क दैट आर डिजाइन टू एंश्योर दैट चिल्ड्रन विल बी एनकरेज टू सी आउट नॉलेज फ्रॉम साइट्स अदर देन द टेक्स्ट बुक। देखो खुद सीबीएसई के टेक्स्ट बुक में उन्होंने साइट्स को मेंशन किया कि ये साइट्स में से हमने डाटे, खुद एनसीईआरटी की बुक में अब ये साइट्स हमने रेफरेंस दिया। आपको उसमें इंटरेस्ट है तो पढ़ो। मैं बोलो ना, मैथमेटिशियंस को गूगल करो और उनके वर्क को देखो, विकिपीडिया में जाओ, और अगर हमारे को कनेक्ट होता है नहीं तो हमारे टीचर से पूछो, ये पढ़ने का तरीका है। कम्युनिकेट द फिलोसफी दैट लर्निंग एंड नॉलेज आर टू बी सॉर्ट आउट ऑथेंटिकेटेड एंड देयरबाय कंस्टिट्यूट। किसी के बारे में किसी ने बोला, किसी ने कोई चीज को बोला और उसको मैं प्रेजेंट कर रहा हूं, ये भी बहुत बड़ा झूठ है। अगर मैं कुछ बोल रहा हूं ना, आप उसको वेरीफाई करो फिर इंप्लीमेंट करो। ये बहुत अच्छा वर्ड है सर, ऑथेंटिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। कि किसी ने कुछ बोल दिया तो उसके ऊपर बिलीव करो, नहीं बाबा गूगल करो, चेक करो सही बोल रहा नहीं गलत बोल रहा, चार लोगों को पूछो। और कंस्टिट्यूट, ये भी बहुत अच्छा वर्ड है, कंस्टिट्यूट, CONSTRUE। नेक्स्ट, ये करने वाले हम एक्सपीरियंशियल लर्निंग में, ये सब चीजें करने वाले। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। सोनाली मैम, ये आपके स्लाइड में भी आना चाहिए। सोनाली मैम, दिस शुड कम इन योर स्लाइड। रोल प्ले, रोल प्ले मतलब हम स्टूडेंट बन जाएंगे बच्चों को टीचर बनाने का। फील्ड ट्रिप, फील्ड में जाके समझाने का बायोलॉजी। फिल्म्स एंड डॉक्यूमेंटेशन, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी बात किया कि फिल्म्स देख सकते हैं आप बच्चों को मैथ्स के।
वीडियो प्रोजेक्ट्स, बहुत अच्छे अच्छे वीडियो प्रोजेक्ट्स है। सीबीएसई के 5 फ्री प्लेटफॉर्म्स है। शाहरुख सर ने उस दिन शेयर किया 80,000 का कंटेंट है, सास बहु सीरियल का भी इतना कंटेंट नहीं है, इतना कंटेंट मार्केट में आईआईटी के लेक्चर्स है, उसको डेसिमेट करके दो, बच्चे लोग नहीं देखेंगे, 8 मिनट का वीडियो नहीं देखेंगे बच्चे, 2 मिनट से ज्यादा बोर समझाना है। यस स्पीकर्स को बुलाओ स्कूल में, हमको बुलाओ, हम बताएंगे बच्चों को कैसे पढ़ाना है। पोर्टफोलियोस बनाओ बच्चों को मैथमेटिशियंस का, उनको समझाओ उन्होंने क्या काम किया, कैसा डिस्कवरी किया। पाइथागोरस ट्रिपलेट मेरा फेवरेट है, तो पाइथागोरस ने कैसा चीजें बताए। आर्ट बेस्ड एक्टिविटीज लिखो सर, मैंने ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला इससे अच्छा नहीं समझा जितना पिंटरेस्ट में समझाया। बच्चों को ट्रिग्नोमेट्री से डर लगता, साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा, हम बोलते ओ आ ओ ए, मेरा बच्चा गाना गाता, ए बब्बूस को बुला ऊपर से। हाँ तो बच्चों को बताओ ना, तो पिंटरेस्ट में ट्रिग्नोमेट्री आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। ट्रिग्नोमेट्री को सबको डर लगता, वो बच्चे को कैलकुलस नहीं आएगा जो अगर वो ट्रिग्नोमेट्री में डॉन नहीं है, मेरा डायलॉग है। अगर जो बच्चा ट्रिग्नोमेट्री नहीं पढ़ा वो बिल्कुल कैलकुलस मत पढ़ो, कैलकुलस पढ़ने से पहले ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना चाहिए उसने। ग्रुप लर्निंग प्योर लर्निंग ये अलग चीज है, ग्रुप बना के पढ़ना अलग चीज है, इसको मैं प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, पर्पस बेस्ड लर्निंग और प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग बोलता हूँ। प्योर ट्यूटरिंग प्योर लर्निंग अलग है कि बच्चा बच्चे को पढ़ाएगा, लेकिन उसके मेंटरिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्यूटरिंग होना इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ प्योर लर्निंग का क्लास होता है, लेकिन रूपल मैम रहती है साथ में, उन लोगों का प्रेजेंटेशन आप देखो टीचर से भी अच्छे है। हमने उसको हमारे ADCI टेलीग्राम में डाला है, ADCI टेलीग्राम लिखो सर, रिजल्ट स्ट्रेटजीज ऑफ एक्सपीरियंशियल लर्निंग। नेक्स्ट हाँ, कितने लोगों के बारे में बच्चों को मैं लर्न कराता हूँ, क्या लर्न कराता हूँ, क्या देखो अगर रेडियस 7 है तो सरकमफेरेंस कितना है, लिखो सर बोर्ड पे 44, चैट बॉक्स में लिखो, चैट बॉक्स में पाई का वैल्यू 22/7 रहता है। बच्चों को मैं लर्न कराता हूँ, हमारे ब्रांड में रेडियस 7 है तो सरकमफेरेंस 44 है और एरिया 154 है। टाइप करो बच्चों लोग जरा, सर्कल का रेडियस 7 है तो उसका सरकमफेरेंस 44 आता और एरिया 154 आता। अरे आपका बहुत टाइम बचेगा, ये बात याद रखो, ये बात को। और रेडियस 14 है, हो गया सर टाइम इतना, ट्रिग्नोमेट्री बताना, साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा बोलो भाई। देखो मेरा बच्चा बताएगा आपको साइन थीटा, गिरा मत इधर आ सामने, ठीक है ना, अभी आज बोला जरा टाइम वीडियो में बता, हटा के देना यार उसको, वो मत हटा वीडियो, गिराएंगे सब। रेडियस 14 है, ये हो गया सर, रेडियस 7 है, सर्कमफेरेंस 22 है, एरिया सर्कमफेरेंस 22 नहीं, सर्कमफेरेंस 44 है, सर्कमफेरेंस को सी लिखो, सी लिखो, और एरिया 154 है। बोल सामने, और एक बार बोलो सामने, बोल साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा, हां नहीं दिख रहा जरा ऊपर, अरे बोल, हां बोलो ऑफिस, साइन थीटा साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा, साइन थीटा कॉस थीटा टैन थीटा ओ आ ओ ए, हां ओ मतलब ऑपोजिट ऑफ हाइपोटेन्यूज, ओ ए मतलब ऑपोजिट ऑफ एडजेसेंट, और ओ ओ आ ओ ए बल बना चाहिए सर। रेडियस 14 है, रेडियस 14 है तो सर्कमफेरेंस जो है 88 है, अगर मैं रॉन्ग है तो बताओ। और एरिया मेरा फेवरेट नंबर है 616, कितने लोगों को ये बात लाना है, तीसरा हो गया सर, टाइप कर दिया बच्चों लोगों ने, तीसरा अगर रेडियस 21 है, रेडियस 21 है तो सर्कमफेरेंस कितना आता, 132 आता, और एरिया मेरा फेवरेट नंबर है 1386। तो ये सट्टा क्यों बोलता है, अगर ये लर्न है बच्चों को तो उसका बहुत टाइम बचेगा। जैसे एंगल बिटवीन आवर हैंड और मिनट हैंड 7:20 पे एंगल 100 रहता, हर एग्जाम में आता, जीआरई जीमैट के एग्जाम में भी आता, तो अगर ये बात मालूम है तो उसका टाइम बच गया। हमको बच्चों को पढ़ाना है कि टाइम कैसे बचाएंगे, ये पाए ये रैशनल है इरैशनल है बच्चों को पता नहीं रहता। नंबर ऑफ रेवोल्यूशन इनटू सर्कमफेरेंस डिस्टेंस पता नहीं बच्चों को, हम इसको एक्सपीरियंशियल लर्निंग में बता सकते हैं, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन इनटू सर्कमफेरेंस डिस्टेंस होता कैसा। नेक्स्ट ना देखो, ये झाड़ के ऊपर बैठा, झाड़ के ऊपर बच्चों को बैठा के झाड़ पे पढ़ाने का, झाड़ के नीचे पढ़ाने का, ये भी एक पढ़ाने का तरीका होता है।
फ्रूट है, लीफ है, स्टेम है, फ्लावर है, रूट्स है, ये सब बता सकते हैं बच्चों को. नेक्स्ट मैच करने करके नहीं बता रहे इसका. आसिफ सर के मिलने गया था मैं दिल्ली में, आप का एक स्कूल था मॉडल स्कूल, और वहां एक लेडी बहुत अच्छी काम करती है, तो उनका विंडो पेन टूटा, तो कोई प्लम्बर और जो बनाने वाले आके जब बता रहे थे ना, तो सारे बच्चों को बोलते कि जाके देखो कैसे बना रहे. तो ये ओपन डिस्कशन होना चाहिए, ओपन बुक क्लास होना चाहिए, जिससे बच्चों को पता चलेगा कि किस तरह से उसको सॉल्व किया जाता है. तो हम जब सट्टा भी बनाते हैं ना, तो बच्चों को भी सामने बिठा के सिखाते हैं ऐसे सट्टा बनाया जाता है. ओपन बुक है, नॉलेज जितना बांटेंगे उतना नॉलेज आपको मिलेगा, नॉलेज को कोई बॉटम नहीं है. नेक्स्ट गिवर्स गेन पॉलिसी, टाइप करो गिवर्स गेन पॉलिसी. थैंक यू. दो घंटा बात किया आप लोगों से, दो घंटा विदाउट स्टॉप रोजा में. तो सेलिब्रेटिंग ईद विद अनीस क्लासेस, विल कम टू द चैट बॉक्स, यू कैन आस्क क्वेश्चंस फास्ट. यू रेज योर हैंड, वी विल आस्क, वी विल गिव यू टाइम टू स्पीक. सर दिखाओ, प्लीज टेल मी व्हाट यू हैव लर्नड, समथिंग न्यू, अप्रिशिएट, इफ इट वाज गुड, बोरिंग. कौन है नाम भाई, बिकॉज हम सुन रहे हैं. आप वो छोड़ दो सर, बात बोल, अपने आपको अनम्यूट करो. X500 ने अनम्यूट करो, मैंने अनम्यूट किया, पूछ सकते हैं. सर बड़ा स्क्रीन लेके आना. हाँ पूछिए सर, कौन पूछना चाह रहा है, हैंड लोअर करो तो पूछ सकते हैं. यू वांट टू आस्क समथिंग. सोनाली मैम, यू वांट टू से समथिंग. सोनाली मैम, व्हाट इज द न्यू थिंग दैट यू लर्न. सोनाली मैम अनम्यूट करो. हेलो. हाँ, व्हाट इज द न्यू थिंग दैट यू लर्न. सर लर्निंग टाइप्स, लाइक कैसे लर्न करते, लर्निंग टाइप्स, दोज वर न्यू. few of the methods were new for me, like kinetic learning and all, few of those words were new for me, basically. So there were many things, keywords, many keywords I have written also, so there were many keywords which were new and very informative. Achha, thank you. Anis classes is tied up with various schools. We are also applied for a new license. Other than that, we are tied with Universal, Gayatri, and there are no other schools also we are tied up with. And for somebody is asking about Merchant Navy, we will be speaking separately on it. It is called IMUCET, where there are 5 different ways of entering Merchant Navy. But first, you try your entering Navy through JEE. If it is not possible, then we can go through Merchant Navy. There are private colleges and government colleges. The name of the private colleges are, the best one is Tolani. It is in near Kamshet. It is called Indori. Indori, the name of the place. And then there is also T.S. Rahman, Samudra, and even government schools for Merchant Navy. Okay, question. Girls can go to defense. Government has given a GR, but now, right now, only it is after graduation. If you start preparing now, you can go for graduation. Definitely, so many have already shared experience. We will do it. There is Noman Bhai, there is already there videos on that. Can Ansar sir can send the link? Ansar sir, Sonali ma'am, हमारे जो बच्चे पास हुए उनका लिंक शेयर कर सकते हैं अभी कोई चैट में.
जिनका इंटरव्यू लिया, भैरव का लिया, या जो बच्चों का इंटर सौम्य पाटिल का इंटरव्यू लिया, उसका लिंक शेयर कर सकते हैं? अंसा सर को लगा रहे। नेक्स्ट we'll share the link where already the interviews are there on the YouTube, so you can go through it and we'll also ask them to come and speak. Next, who is the khane ke baad diya? Hello, sir, sir, zoom pe direct link class chal rahi hai. Sajil, are you there? Sajil, aap link share karo un bachcho ka. Ha Moina ma'am, kya naya malum pada aapko? Hamare bachche select kar, हमारे जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं ना उनका जो हाँ मैंने मैम जी स्टार्टिंग से जो पेंडुलम करके मलयालम में आपने पूछा ना वो काफी अच्छा लगा मुझे। लेकिन आपका फर्स्ट वाला जो स्लाइड था सर, आई ट्राई टू अंडरस्टैंड, वो वाला वो काफी अच्छा लगा मुझे। उसमें बहुत सारी चीजें भी सीखने मिली। आई हियर, आई फॉरगेट, आई सी, आई रिमेम्बर, I do and I understand. अरे मेरे भाई भैया का बहुत ही इनोवेटिव था सर आज का। मैं और मेरे हस्बैंड दोनों मिलकर सुन रहे थे सर आपका लेक्चर, दोनों ने बहुत सारी चीजें सीखी। थैंक यू मैम। ये श्रीराम सर, व्हाट आर थिंग्स दैट यू हैव यस्टरडे यू वर देयर इन द लेक्चर, टुडे व्हाट इज योर एक्सपीरियंस, डिड यू गेट टू नो समथिंग? Yeah, hi, good evening. Yeah, it's too much informative in one lecture. Yes, obviously, it's been a very good lecture and a lot of thanks. And obviously, you know, the teaching mechanism is entirely different than the conventional way of doing it. What we have been seeing in our entire career so far, right? It's a very different way of teaching, you know, the interaction with the students. Obviously, you know, the era has got changed. The technology is actually getting changed. A lot of things are changed and it's very, very different market than what we were into a traditional way, the way we were actually learning in the schools or during our graduations. But yes, it's obviously, I do understand that it's very much imperative for the kids to understand and be competitive in this particular world. And it's very essential for the kids to have the basics very clear and get on to the competitive exams instead of just gathering over the marks and percentages what they are really looking over for getting over the schooling and the college spirit. Yes, you know, it's been a very informative and very diversified approach. And yes, in a nutshell, it's like it's been very good, very different what we have traditionally seen. Thank you very much for this. And I know we are taking a lot of pain for doing this. Thank you very much. Thank you, sir. Also, there are a lot of questions to be answered. The first question is, somebody who's in the 9th standard and she's asking, how can I prepare for NPS exam, IPS exam? So I told you the helical structure right from the beginning. You have to do your specific geography, that is social studies very well, and current affairs also. And you should be focused to develop your skills in such a manner that you are very good at your current affairs and other knowledge. And you should have a very good English. NDA 2 exam of 2020 will be as per yearly schedule, or whenever they declare, they have already promised that they will give us 30 days. So we will have a batch of 30 days, especially where we will be revising. It will be a premium 145 batch, only for children who have finished their 12th standard. But the days are not declared yet. The date is not declared yet, but definitely they will give you 30 days. Heard that B plan doesn't have good scope of days. I will be talking about this later on, about B planning. College of Aviation, I spoke it again. You can personally ask me in the chat. There is the number of colleges for CPL, commercial pilot learning courses, but best was in Bareilly. But then the fees are too high. I don't recommend, as a career counselor, I will not ask your parents hard-earned money to be burnt. Why don't you give a 100 rupees a form and go for NDA exams? If you're not able to become an officer through NDA, Air Force, you can become through CDS. Only 100 rupees ka form bhanna padta hai. Aur 25 saal tak aap attempt kar sakte hai isko. 25 saal ke baad aapko laga ki mere se nahi hota. Phir aap dusra koi try kare. But baba ke paise bachao, wo bhi lockdown mein. Abhi bahut economically, bahut lockdown, bahut important hai paise bachana. Savings bahut important hai. Unnecessary cheezon mein paise mat barbaad karo. Mujhe ye karna hai, mujhe wo karna hai, wo koi zarurat nahi hai. See, agar aapne career advice pucha to hai, colleges bahut hai commercial pilot ka. पर मैं आपको ये बता रहा हूँ एज अ पेरेंट ऑल्सो कि जब आप 100 रुपए का फॉर्म भर के मैं क्लासेस के लिए पिच नहीं कर रहा हूँ, आप इंडिया का एग्जाम हर 6 महीने में दे सकते हैं 19 साल तक,
पहले आप वो दे दो, उसके बाद ग्रेजुएशन तक आप सीडीएस दे दो, और उसमें अगर नहीं होता तो है कमर्शियल पायलट का बहुत वैकेंसीज इंडिया में भी अब्रॉड में भी, बट पहले फ्री का करो ना। नेक्स्ट नेक्स्ट एनी अदर क्वेश्चन? फादर ऑफ चैतन्य जाधव, व्हाट इज द न्यू थिंग दैट यू लर्न सर फ्रॉम दिस मीटिंग? सर अनम्यूट नहीं हो रहा है। हाँ सर बताइए। हेलो सर। हाँ बताइए ना सर, क्या नया मिला आपको आज के लेक्चर में? हाँ सर, जो जो लर्निंग का मेथड के बारे में जो बताया आपने, नया चीज सुना हूँ मैं पहली बार। चैतन्य सुन रहा है क्या? जी दोनों साथ में सुन रहे हैं, वो अलग मोबाइल से, मैं अलग मोबाइल से सुन रहा हूँ। क्योंकि हम लोग ऐसे बहुत सारी चीजें बता रहे हैं सर, जो जॉर्ड में नॉर्मली हम लोग ने बच्चों का लेक्चर बंद करके ये बातें बता रहे हैं, क्योंकि लेक्चर रखेंगे तो माँ बाप सुनेंगे, बच्चे नहीं सुनेंगे। तो आपके एडवाइस पे मैंने लेक्चर बंद करके रखा हूँ कि उनको भी ये बात समझे कि हमको आगे करना क्या, क्योंकि अभी वो स्टेज में बच्चों को जो उनको डिसाइड करना कि हमको आगे क्या करना है, ये सब चीजें उनको पता नहीं रहता ना, तो ये बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होता है। ऐसा फिर उनको नहीं होना चाहिए कि हमको किसी ने बताया नहीं। जी हाँ सर, स्टडी का जो मतलब प्लानिंग है उनको बताना बहुत जरूरी है। शुरू में बता देते हैं हम लोग तो उसी फॉर्मेट में वो आगे बढ़ सकते हैं। नहीं, अभी वो ट्रेडिशनल पढ़ाई गई सर, वो जमाना गया। अभी लॉकडाउन के जमाने में सब चेंज होगा और हमको अडॉप्ट करना है। अभी हम बोलेंगे हम अपने जमाने के हिसाब से हम चेंज नहीं होंगे ना, मुश्किल हो जाएगा। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, तो हमको चेंज करना ही पड़ेगा। नई चीज अभी इस लेक्चर में देखा हूं सर मैं। हां थैंक यू सर। नाइस। या आसिफ सर, I use your PPT to explain things in a different perspective. Unmute yourself. Yeah, tell me, Asif sir, what are the things that you learned? Sir, I learned a lot of things. और आपका जो experience है ना इतने साल का, वो सब पता लगता है धीरे-धीरे, नई-नई चीजें आती रहती हैं। मतलब एक ही चीज को आप इतने brainstorming कर देते हो, उसको नई-नई चीजें पता लगती रहती हैं। आपको नया क्या मिला है आज के लेक्चर में? हर पॉइंट पे कुछ ना कुछ नया था सर। फिर भी जो खास जो है ना, gist, G-I-S-T, gist of the meeting. हाँ सर, नोमान शेख सर, क्या पूछे सर, आपका एक क्वेश्चन था, अनम्यूट करो सर अपने तरफ से। नोमान शेख, क्या पूछे थे सर उन्होंने? कुछ पूछा था उन्होंने। हाँ सर बताइए, टेक अवे जॉय ऑफ शेयरिंग, वेरी गुड। संगीता मैम, संगीता मैम क्या क्या समझ में आया नया लेक्चर में? सर बहुत अच्छा था सर, बहुत इन्फॉर्मेशन मिली, मतलब बच्चों को कैसे लर्न करना चाहिए। एडमिशन लेने के लिए, बात करने के लिए क्या नया पॉइंट मिला वो बोलो। हम आपके बच्चे को क्या क्या दे सकते हैं, ये जो पॉइंट है ना, ये क्लियरली बता सकते हैं सर पेरेंट्स को, हम इतना सब हम आपके बच्चे को प्रोवाइड कर सकते हैं हमारी क्लासेस की तरफ से। वेरी गुड, आपकी तबीयत ठीक है ना? हाँ सर। नेक्स्ट और कौन है स्टाफ अपने लाइन में? कविता मैम है क्या? कविता मैम, कविता मैम को अनम्यूट करो। कहाँ है कविता मैम? हाँ कविता मैम बताइए, क्या समझ में आपको? हेलो। हाँ बोलिए। हाँ सर, पेरेंट्स को कैसे कन्विंस करना है थोड़ा बहुत अपना करके, वो समझ में आया। नया क्या मिला आपको? नया क्या सीखा?
नया सर सीखने के लिए तो मिला कि जो स्टूडेंट अभी लॉकडाउन में टाइमिंग उनका वेस्ट हो रहा है वो उनका कैसे सेव हो सकता है इसके बारे में उनको बता सकती हूँ कर सकती हूँ. वेरी गुड फैंटास्टिक. राजपूत बात करता नहीं आज. राजपूत बात कर. राजपूत दो घंटा तो बैठा मेरे पास. क्या मैंने तो सट्टा तो नहीं बताया. पेरेंट्स ज्यादा थे आज. यूट्यूब पर सट्टा में कल सुबह बताऊंगा. लेकिन ये बताना देखो क्या समझ में आया राजपूत. राजपूत हाँ बोलने को लगा तो बोल. हाँ बोल. हाँ सर कौन सी भी चीज अब सीखने की हो तो बेस से चालू करना चाहिए. हाँ ये बहुत इम्पोर्टेंट है. हारमोनी का नहीं बात बताता है. हर एक टीचर से नई बात पता चलती है. हाँ हर एक टीचर से नई बात पता चलती है. और तेरा और एक प्रॉब्लम है पूछता नहीं. पूछना बहुत इम्पोर्टेंट है. ये सब बच्चों का प्रॉब्लम है. पूछते रहने का और बोलने वाला बनने का. क्योंकि अपने को एनडीए तो क्लियर होएगा. एसएसबी भी है ना. एसएसबी पे बोलने को आना चाहिए. हाँ. अभी मैं बात कर रहा हूँ. मैंने थोड़ी प्रिपेयर करके बात किया. और का पीपीटी मैंने बात कर दिया. मैंने देखा कि जरा ज्यादा पेरेंट्स आए तो मैंने कुछ और सोचा था तन्मय का बताने का. वो छोड़ के मैंने कुछ और बताया. तो हमको एडजस्ट करने को भी आना चाहिए. तो अगर समझो इंटरव्यू में हमको कुछ पूछा तो उसी वक्त हमको बोलने को आना चाहिए. हाँ सर. एनीबॉडी एल्स. दिग्विजय पवार क्या समझ में आया. दिग्विजय लेक्चर तुम्हारे लिए था. दिग्विजय अनम्यूट कर दे. हाँ बोल. यस सर बहुत फायदा हुआ. हाँ प्लानिंग कैसे करनी वो समझा. और ये नोट्स वगैरह बनाते ना उसको टैबुलेशन में लाने का. यस सर ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है. यस सर. हाँ ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है. लॉकडाउन में ना पेरेंट्स का लाइट लगा. पेरेंट्स का जो बिहेवियर है बच्चों की तरफ वो एक्सपेक्ट करते हैं कि 24 घंटा बच्चा मशीन के साथ काम करे. वो पॉसिबल ही नहीं है. टॉन्टिंग होता. देखो हमारे में तरकीब है. तंकीद नहीं है. मैं उर्दू वर्ड यूज कर रहा है सर. लिखो ये आप डिक्शनरी में देखो उर्दू का तो आपको समझ में आएगा. बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है. हमारे अंदर तरकीब है. तंकीद नहीं है. अगर आप तंकीद करेंगे तो बच्चा आपके हाथ को आएगा नहीं. टॉन्टिंग नहीं करना. इनके लिए अलग सेशन रखेंगे साइकोलॉजिस्ट की तरफ से. ईद का एक पैम्फलेट है. हाँ नीचे नहीं है. पुराना पैम्फलेट पीछे जाओ. और इसको मैंने बोला था. शिवजीत अनम्यूट योरसेल्फ. हाँ सर. हाँ बोलो शिवजीत क्या समझ में आया. सर आज के लेक्चर से बहुत कुछ सीखने को मिला कि कभी जो भी कुछ डाउट होगा तो सर से पूछना चाहिए. हाँ हाँ कैसे. हाँ सर कैसे कन्वर्सेशन होना चाहिए. बच्चे से बात करना चाहिए. यस सर. हाँ वेरी गुड. और कौन है तेरा फ्रेंड्स. थैंक यू सर. Pradyumna, father. Sir, I wanted to speak on how to counseling for the parents also. You can speak, sir. Vani, sir. Sir. I'm Pradyumna. हाँ तो बात करना, बात करना. तूने जो बहुत अच्छा point raise किया, बोल. Thank you, sir. Sir, the problem is. इसको general ना, specific मत कर, general कर. Yes, sir. The problem is कि जब भी studies को बैठते हैं तभी they suggest what to study and what not to study. So बहुत problem आता है रे. You please keep a session which will teach parents how to control themselves and control their children. That is also very important. Fantastic. But you have to also listen to your parents. Yes, sir. Yes, this is Tanmay. Tanmay ka speaker nahi rahega to maar khayega. Tanmay bol kya sikha? Speaker nahi to maar khayega. Yes, one minute nahi kar payega. Haan, bol. Haan. Parents should change themselves with the new ways of teaching. Very good. Hello. हाँ भैया आज बहुत कुछ सीखने को मिला. अगर बेस स्ट्रॉन्ग होगा तो हम मतलब आगे का फ्यूचर भी स्ट्रॉन्ग होगा हमारा. और अगर हमने अगर किसी को कुछ नॉलेज देने का ये ट्राई किया तो उससे वापस हमने कुछ वापस लेने का कुछ ये नहीं चाहिए. रिवर्स कुछ उससे पाने के लिए ये
means we should not think about that. We should not think about to gain something reverse from anyone. We should always think to give something to it. When you are giving, definitely you are going to receive. And yes, it is not necessary that you will receive from the same person. You will receive from somebody else. Yes, sir. That should be the attitude. Very good. And what is the new thing that you learned from the talk, today's talk? What is your takeaway? Sir, the takeaway of from the today's talk is that if you will do, means if you are base and base will be strong. So you can means go anywhere and can do anything. Fantastic. That is very important. Always also be a teacher. You make PPT on various sattas and you have to teach in the class. Rajput and Tanmay, both of you. Yes, iska naam Soham Raut. Unmute kiya, kya sikha bol? Soham Raut. Jain sir. हाँ जयंत, क्या सीखा लेक्चर में दो घंटा? सर हर सर से नई सीख मिलती है सर. अगर एक सर से सीखे तो ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि दूसरे सर भी वही सीखेंगे. हाँ ठीक है. और कौन है अपने क्लास में से? सर मी. हाँ मी प्रद्युम्न. हाँ प्रद्युम्न, वेरी गुड. व्हाट अबाउट योर फ्रेंड्स, दे आर नॉट देयर? अफरोज सर क्या सीखे? सर फ्रेंड्स का बोले तो एवरीवन हैज नोबडी इज मच इंटरेस्टेड इन आर्म्ड फोर्सेस. दे थिंक इट्स वेरी टफ. सो सम आर फॉर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन इन सिम्बोसिस के लिए ऑप्ट करने जा रहे हैं, और सम कोई तो साइंस स्ट्रीम में जाने वाले हैं. ओके ओके. सब्जेक्ट ऑफ टुमारोस मीटिंग, हनीकॉम एंड हेलिकल स्ट्रक्चर इन एजुकेशन. Honeycomb and helical structure and education. Sir, and happy to you. हाँ, thank you. ये इसको बात कर रहा हूँ ना, किससे बात कर रहा था सर? अफरोज सर, कहाँ गए? जी भैया. हाँ बोलो भाई, क्या सीखा? मैं ये बताना चाहता था कि आपने जो बोला, अगर किसी टीचर को भी सट्टा लगाना है तो उसको पहले 8th, 9th और 10th के बुक्स प्रेफर करने चाहिए. ये सही है, क्योंकि जो सर्ज का एग्जांपल आपने मुझे सिखाया था वो अभी भी मेरे दिमाग में है, अंडर रूट 3 - √2 वाला, जिसका हम स्क्वायर रूट निकालते हैं. एक्चुअली बच्चों को नहीं पता होता कि हम 3 को अगर 2 + 1 लिखते तो इट इज अ परफेक्ट स्क्वायर ऑफ 2 - √2 का स्क्वायर वाला. तो ये सारी चीजें है, इसको सट्टा लगाने के लिए हमें सबसे पहले 8, 9 और 10 सीखना पड़ेगा. यह सीखा मैंने. नजीर मलानी सर. इटाली में है और मेरा स्टूडेंट बोल रहा है मेरे बारे में यूट्यूब है, द मेन पर्सन बिहाइंड माई सक्सेस एंड हु आई एम टूडे, योर यूनिक टीचिंग टेक्निक्स हेल्प स्टूडेंट टू रीच आउट टू द रूट ऑफ any problem and solve it in an easy way. Fantastic. Thank you, Arvind, for that comment. Success ho gaya mera bhi. Main band kar raha hu. Meko ek hi comment sunna tha. Bole Nazir bhai, bole aap. Sir. Aap to hai na knowledge ka bhandar hai sahab. Main first time suna aapko. It is very impressive aur dil bhar gaya. Basically, main ek ex-defense personnel hu. Indian Navy se retire ho gaya hu. Aur NITT qualified hu. Symbiosis College mein as a faculty cum hostel administration sambhal ke aa chuka hu. और फिलहाल अभी recently I have shifted my residence to in nearby your area in Kunva. So would love to meet you very soon after inshallah after this lockdown. Definitely ex service man se काम करना है सर, बहुत बड़ा. Yeah. We'll talk. Actually मैंने आपको pin भी किया है, मेरे पास आपका number stored है Symbiosis करके. मैं आपसे chat करता हूँ सर personally. Thank you for attending the meeting sir. Yeah. Okay. Jazakallah. Wish you happy. Thank you, sir. Siddhant. Same to you, sir. Siddhant. क्या सीखा सिद्धांत? कोई पूछ रहा सर मुझे लिमिट्स पे सट्टा चाहिए. देखो क्या पूछ रहा है, मैसेज में देखा मैंने. अभिषेक बेलगांवकर, अनम्यूट कर, अनम्यूट कर. हेलो. हाँ बोले ना मैडम.
सर मैं चाहती थी कि मुझे सेट एग्जाम भी अपियर करना है, तो मेरे एजुकेशन में बहुत ज्यादा डिफरेंस हो गया है, तो इसके लिए मैं कौन सा सिलेबस यूज कर सकती हूँ, बुक्स कौन से रिफर कर सकती? हमारे पास एक टीचर है वसीम सर, मैं उनका नंबर अभी शेयर करता हूँ आपको। ओके ओके, चैट बॉक्स में लिखता हूँ, वसीम सर केमिस्ट्री लिखा हूँ, नंबर लिख चैट बॉक्स में। ठीक है, वो सेट और नेट का क्लास लेते हैं, वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे मैम। ठीक है आपका नंबर भी आप लिखो सेट नेट के लिए, तो मैं आपको गाइड कर सकता हूँ। लॉन्ग ड्यूरेशन होने की वजह से थोड़ा सा हाँ, मैं समझता हूँ मैम, अभी लॉकडाउन में पढ़ना बहुत अच्छा है। मैं भी खुद कोर्स कर रहा हूँ मैम, एनएलपी का कोर्स कर रहा हूँ। एनएलपी पता है आपको, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्राम। जो हमारे पास जो नॉलेज है ना, उसको स्ट्रीमलाइन करके लोगों को कैसे बताना। अच्छा अच्छा, ये सब चीजें मैं भी कर रहा हूँ। ठीक है, आप बात करना चाह रहे हैं, राय है क्या प्लेटफॉर्म पे? फोन लगा राय, ओम राय की मम्मी का फोन है, मैं आपको भेजता हूँ मैम नंबर। हाँ हाँ, सी ठीक है, थैंक यू सर। थैंक यू, अभिषेक का पढ़ाई चल रहा है ठीक से? हाँ, वसीम सर केमिस्ट्री का नंबर आ गया है, आप वो नंबर ले सकते हैं मैम। ये सेट नेट का क्लास लेते हैं। अनिकेत, अनिकेत क्या समझ में आया? 6:30 बजे बंद कर देंगे लास्ट क्वेश्चन। गुड इवनिंग सर। हाँ गुड इवनिंग, सर मुझे समझ में आया कि हमें खुद के शॉर्टकट्स बनाने चाहिए हर प्रॉब्लम को अप्रोच करने के लिए। हाँ ये बहुत सही है, अपना खुद का बुक बनाना चाहिए, खुद का नोट्स बनाना चाहिए। हाँ सर, हाँ वो दूसरे के बुक से नहीं काम चलेगा। नहीं, वो दूसरे के बुक से क्या होता है, फिर अपना दिमाग नहीं चलेगा, दूसरे के बुक का कॉपी भी किया ना तो अपने फायदा नहीं रहता। यस सर, अपना खुद का होना बहुत इम्पोर्टेंट है। यस सर, थैंक यू सर। वन मोर क्वेश्चन आई कैन टेक, एनीबॉडी want to say something? Yes sir, me Pradyumna again, general doubt for SPI exams. Sir, they have said that SPI exams can be conducted in the late July, probability high hai, aur they said ki 10th standard ke CBSE ke result ka August end ko aega. So how will SPI take its arrangements? But see, once they conduct the exam, there's 4 centers. I don't think they will be doing it physically, Pradyumna. It is for everyone. Yes, usko record kara jara, main isko market mein dalna chahiye. Record karo, mujhe bol raha. Mobile kisi bhej raha. Theek hai, chalo baat bhi karenge. Chhod do. Dekho, SPI ke bare mein yaad rakho, 4 center hote hain unke. One is in Kolhapur, one is in Nagpur, one is in Pune, and one is in Aurangabad. So almost, I think there will be a lakh student appearing for the exam. Now, physically, it will be very difficult during this lockdown period to conduct exams. So, most probably, if I'm not wrong, they might conduct online exams. Getting my point, Pradyumna? Yes. So, that is why we are more preparing you for these online activities. That is why we are telling you to make your PPTs and come in. So that you will be, very much accustomed to all this kind of writing the exams. Because normally, online people tend to make a lot of mistakes. A person who gives JEE exam offline scores more when he writes it online. Yes, statistics sir. So you have to get used to online. Even university exams are going to be online because it is not easy to do all these exams. You know, you have to make an exam department, conduct the question papers, assign staff to go there. So during this lockdown, I think it is highly difficult to have a test. So most probably they will be having an online test. So be prepared. It will be in the end of July only, but then it is important. PPT कैसे बनाना है? ये शाहरुख सर पढ़ाएंगे तन्मय, और शाहरुख सर ने भी सीखा है, तो आपको सिखाएंगे तो और सीख जाएंगे। ठीक है? Yes sir. हाँ, any other question? Because today is the last day of Ramzan, so I'll be closing it half an hour before 6:30. We'll be continuing. There will be classes tomorrow. No holidays. Already, I don't like giving holidays on Saturday, Sundays. But then I'll advise those children who are from NDA, on Saturday they should attend SPI lectures are going on very fine, so you should be there. Those who want to do IPS also should attend SPI lectures. Any other comments that you want to make, you can please share on the comment box. So this time there will be an online examination, par agar apan hamare paas jo 10th स्टैंडर्ड के जो रिजल्ट,
आई एम सेइंग कि सिलेक्शन के लिए 10th स्टैंडर्ड के रिजल्ट का बहुत इंपॉर्टेंस देने वाले हैं क्या? वो तो देखते हैं 10th का इंपॉर्टेंस नहीं, उन्होंने जो टेस्ट लिया है और आपका इंटरव्यू पे डिपेंड करता है। 10th में अगर फेल हो गए आप तो आपको सिलेक्ट नहीं करेंगे, पास हो गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं। यस सर, मोर इंपॉर्टेंट तेरा साइकोलॉजी देखते हैं, 12 लोग बैठते हैं कमेटी में देखने के लिए और वो उनका टेस्ट काफी हार्ड होता है। देख प्रद्युम्न, जो द वन हु इज लर्निंग फॉर एसपीआई ना, आधा एनडीए का तो पढ़ाई अभी हो गया, याद रख। हाँ, क्योंकि हम लोग एनटीएससी पढ़ा रहे हैं, हम केबीपी पढ़ेंगे, बेसिक काम जो हो गया ना तो बच्चा ऑलमोस्ट डन है, तो उसी पर देखेंगे वो। और नेगेटिव मार्किंग भी है बार उनका, तो इतना आसान नहीं है इसलिए क्रैक करना, रिटर्न क्रैक करना, उसके बाद ही इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू 60 लोगों को लेंगे इंटरव्यू के बाद, भेज दें। तो टुडे इट इज इनफ फॉर टुडे, एनीथिंग थैंक यू वेरी मच, एनीथिंग इज देयर, प्लीज अटेंड आवर लेक्चर्स, डू मार्केटिंग फॉर आवर क्लासेस, things are going very fantastic. The only thing, Zoom, if the government decides anything on Zoom, we are shifting to next month, we'll be shifting to three different platforms. We'll try all three. We are trying Microsoft Team also, and we are also trying Google Meet, and one more thing, our own, which we will discuss later on when we start it. Any other thing in chat, sir? Kuch batana rahega? Please, somebody can copy the chat for me. And if you have not shared your name and mobile number, please share your name and mobile number. चौधरी सर ले रहे क्या? किसने बोला है क्या? फोन करवा के बोले चौधरी सर को, चैट का स्क्रीनशॉट लिया मेरे मोबाइल पे, अगर चैट का स्क्रीनशॉट लिया तो मैं बात करने तो बात नहीं मिलेगा सर। स्क्रीनशॉट मिल जाएगा ना, नाम नंबर लिख लेते हैं, नाम और नंबर लिख लेते चैट में, रात को बोला था मालूम है।